التقديم سبحان الله سبحان الله والتقديم والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قرآن کی تلاوت کا مزہ اور ہی کچھ ہے اب مجھے دل کا فیصلہ سنائیں کہ اتنے عرصے میں اب قرآن کی تلاوت کا واقعی مزہ کس کس کو آنے لگا ہے یہ دل کا فیصلہ ہی یاد رکھیے گا اور سچا فیصلہ سنانا جو دل کہہ رہا ہے چلیے اگر واقعی مزہ آنے لگ گیا تو پھر اب یہ سنیں گے تو پھر اور مزہ آئے گا کہ قرآن کی تلاوت کا مزہ اور ہی کچھ ہے کیفیت تسلیم و رضا اور ہی کچھ ہے دنیا میں بظاہر ہیں دیے کتنے ہی روشن دیے جو پنجابی میں دیوا کہتے ہیں جسے تو ہر طرف دیکھیں تو چراغ دیوے روشنیاں شمیں کتنے ہی روشن ہیں کوئی تعداد سے باہر ہیں مگر دنیا میں بظاہر ہیں دیے کتنے ہی روشن پر رشد و ہدایت کا دیا اور ہی کچھ ہے پر رشد و ہدایت کا دیا اور ہی کچھ ہے اور جسمانی اور روحانی مرض اس سے ہیں جاتے جسمانی اور روحانی مرض اس سے ہیں جاتے اے صاحب وہ میری طرف دیکھیں اے صاحب وہ قرآن کی دوا اور ہی کچھ ہے اے صاحب وہ قرآن کی دوا اور ہی کچھ ہے کیفیت تسلیم و رضا اور ہی کچھ ہے اور کانوں کو بھلا لگتا ہے ہر حسن تکلم کیا مطلب ہے کہ جتنی بھی حسین و جمیل خوبصورت باتیں ہوں تو کانوں کو اچھی ہی لگتی ہیں لگتی ہیں تو جتنا بھی خوبصورت کلام ہو وہ کانوں کو اچھا تو لگتا ہی ہے مگر ابھی ہمارا موضوع کیا ہے وہ سب تو بڑے اچھے ہیں خوبصورت لگتے ہیں دل کو لذت بھی ملتی ہے کانوں کو بھلا لگتا ہے ہر حسن تکلم قرآن کو پڑھنے کی ادا اور ہی کچھ ہے قرآن کو پڑھنے کی ادا اور ہی کچھ ہے اور قرآن کی شیرینی ہے شیرینی حقیقی قرآن کی شیرینی ہے شیرینی حقیقی شیرینی قرآن کا مزہ اور ہی کچھ ہے شیرینی قرآن کا مزہ اور ہی کچھ ہے اے صاحب وہ قرآن کی دوا اور ہی کچھ ہے اور قرآن ہے ایک رخت سفر راہ وفا کا وفاؤں کے راستے کا یہ سامان ہے کون سا جسے آپ روزانہ سنتے بھی ہیں اور پڑھتے بھی ہیں قرآن ہے ایک رخت سفر راہ وفا کا سب راہوں میں ایک راہ وفا اور ہی کچھ ہے اور قرآن جہاں بھر کی کتابوں سے جدا ہے قرآن جہاں بھر کی کتابوں سے جدا ہے رتبے میں یہ ایک نور خدا اور ہی کچھ ہے رتبے میں یہ ایک نور خدا
और ही कुछ है, और शीरीनी ये कुरान का मज़ा और ही कुछ है, कुरान को पढ़ने की अदा और ही कुछ है, ऐ साहिबो कुरान की दवा और ही कुछ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जो ये लारैब अज़ीमुश्शान अज़ीमुल मर्तबत किताब अता फरमाई है, ना दुनिया में इसका कोई सानी है, ना इसका हम मर्तबा और हम पल्ला कोई किताब है। अल्लाह ने ये रुतबा ये मकाम इसको अता किया है। एक आयत भी जो बंदा दुनिया में सीखता और सिखाता है उसका अमल हासिल कर लेता है, तो क़यामत में वो अलग आयत जो होगी, एक ही आयत क्यों ना हो, जिसको सीखा होगा, अमल किया होगा और दूसरे को सिखाया होगा, तो वो अकेली आयत भी क़यामत के मैदान में अपना नूर बखेरती होगी, वो चमकती होगी। तो कितने खुश नसीब वो लोग हैं जिनके सीनों में 6,666 आयतों का नूर होगा। कितने बुलंद दर्जा वो लोग होंगे जिनके आगे पीछे चमक दमक के साथ इन आयतों का नूर बिखर रहा होगा, और ये नूर उस वक्त तक उन लोगों के साथ चल रहा होगा जब तक उन सीखने वालों को जन्नत में उनके मकाम तक नहीं पहुंचा दे। आज इसकी हसरत और चाहत पैदा कर लें, काश के उन लोगों की जमात में हमारा भी नाम आ जाए। तो इस चाहत को अमली जामा पहनाने के लिए करना क्या होगा? यही अकाल इस्लाम के फरमान पे अमल कि हर रोज़ कोई एक आयत कुरान की लाजमी सीख लें, कोई एक आयत लाजमी पढ़ लें, उसके मानी और मतालब सीख लें और उनका नूर अपने अंदर सरायत कर लें। इंशाल्लाह यही नूर आपके चारों तरफ क़यामत में फैल जाएगा। ये रूटीन अगर हमें नसीब हो जाती है तो फिर कोई चीज़ हमें अल्लाह के पाक कलाम के नूर से दूर नहीं रख सकती। ये दिन ख़त्म हो रहे हैं, महीना रुखसत होने को है। हमने इस माह में जितना सीखा उसको जितनी गहराई में अपने अंदर उतारा और फिर जितनी वफा इसके साथ हमने निभाई और सारा साल इसके साथ चलते रहे, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमेशा की तरह आने वाले साल में पिछले साल से ज़्यादा तौफीक अता होगी, पिछले साल से ज़्यादा फैज़ नसीब होगा। और अगर अगला साल आने से पहले हम दुनिया से रुखसत हो गए तो इंशाअल्लाह हमारे साथ अंधेरा नहीं होगा, रोशनी होगी। लेकिन ये इसी सूरत में होगा जब ये रमज़ान के साथ बंद नहीं हो जाएगा, ये खुला रहेगा, इसका फैज़ हमारे साथ रहेगा, इसका अमल हमारे साथ शामिल रहेगा। तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हमारी ज़िंदगी में रोशनियाँ बढ़ती चली जाएंगी। तो मुझे यकीन है कि आप वफा का ये रास्ता ईद का चांद नज़र आते बदल नहीं लेंगे, छोड़ नहीं देंगे, बल्कि रमज़ान के बाद भी जो मैंने पहले भी सिलसिले का ज़िक्र किया कि नाजरा पढ़ने का सिलसिला आपके मोबाइलों के ज़रिए आपके घरों में पहुँचाया जाता है, और जिन लोगों को इस बात का पता नहीं वो भी रमज़ान ख़त्म होने से पहले अपने नंबर इंतज़ामिया को लिखवा दें, अपने नाम लिखवा दें, तो अब रमज़ान के बाद जब फिर वो सिलसिला रोज़ाना घर सबक भेजने का शुरू होगा तो इसी तरह आपके घरों में आपके मोबाइलों पर भी वो सबक पहुँचता रहेगा। वो सिर्फ एक छोटी सी एक या दो आयतों का सबक होता है जो आसानी से आप 8, 10, 15, 20 बार उसको रिपीट करके रोज़ का रोज़ याद कर सकते हैं, और इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि आप बेहतरीन कुरान पढ़ने वाले बन जाएंगे। आपकी मोहब्बत का साथ रहेगा। तो अभी एक राउंड हमारा नाजरे का हो रहा है,
अल्लाह पाक ने अगर जिंदगी दी और उसने ड्यूटी लेना चाही तो फिर हम तर्जुमे के साथ भी अगला राउंड शुरू कर लेंगे इंशाल्लाह। अभी तो फिलहाल रमज़ान मुबारक के बाद हमारी तर्जुमा तफसीर की नई क्लास शुरू हो रही है। पहली क्लास इंशाल्लाह ईद के चंद दिन बाद मुकम्मल हो जाएगी और आगे नई तर्जुमा तफसीर की क्लास का दाखिला शुरू हो चुका है और जो लोग घरों में ऑनलाइन बैठ के तर्जुमा तफसीर पढ़ना चाहते हैं उनकी क्लास शुरू हो जाएगी इंशाल्लाह दोबारा से। ये इस बार हमारे दो दौर कुरान पाक के मुकम्मल हो जाएंगे और तीसरी क्लास हमारी कुरान शरीफ की फिर से शुरू हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह, जिसमें सैकड़ों लोग ऑनलाइन भी घर में बैठ के पढ़ते हैं और ये क्लास सुबह फजर की नमाज के बाद होती है ताकि घरों में के काम काज करने में किसी को दिक्कत ना हो, जिन्होंने स्कूल जाना है उनको दिक्कत ना हो, जिन्होंने कहीं पढ़ने या पढ़ाने कॉलेज में जाना है किसी और ड्यूटी पे जाना है उनके लिए भी रुकावट पैदा ना हो। तो इंशाल्लाह अज़ीज़ जब तक ज़िंदगी है तब तक तो अल्लाह के करम और फजल से यह सिलसिला चलेगा और अल्लाह से दुआ है कि ज़िंदगी के बाद भी कोई ऐसे वारिस अता फरमा दे जो इन सिलसिलों को रोके नहीं बल्कि इनसे ज़्यादा आला तरीके से आगे लेके चलते रहे। तो ये चीज़ें नोट कर लीजिए, ईद के बाद फिर मुलाकात तो इस तरह नहीं होती जैसे अभी होती है। तो अभी इन दोनों चीज़ों के लिए जिन लोगों ने आगे हमारे साथ चलना है वो अपने नाम अभी से लिखवाना शुरू कर देंगे। रोज़ाना जो इंतज़ामिया के लोग होते हैं उनको या जो लोग पीछे स्टॉल पे बैठे होते हैं उनको अपना नाम और अपना मोबाइल नंबर ये लिखवा देंगे तो रोज़ों के बाद आपका ग्रुप बन के आपको सबक में शामिल कर दिया जाएगा इंशाल्लाह। और इसी तरीके से हम अपने मिशन पे कायम रह सकेंगे, इसको जारी रख सकेंगे और साबित कर सकेंगे कि हम नगमाए कुरानी हर फर्द को हम इसका। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار
وَحَبِطَ مَا صَنَعُوا فِيهَا وَبَاطِلٌ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّهِ وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهُ وَمِنْ قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً أُولَئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يخبيكم هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون صدق الله العظيم وما من دابة
और नहीं कोई जानदार फिल अर्ज जमीन में इल्ला अल्लाह, मगर अल्लाह के जिम्मा करम पर रिज़्क़ुहा उसका रिज़्क़, वयालम और वो जानता है, मुस्तकर रहा उसके ठहरने की जगह, व मुस्तौदअहा और उसके सपुर्द किए जाने की, कुल्लुम ये सब कुछ, फी किताबिम मुबीन रोशन किताब में मौजूद है, वहुवा और वही अल्लाह है, अल्लज़ी जिसने खलक समावात पैदा किए आसमान, वल अर्द और ज़मीन, फी सित्तति अय्याम छः दिनों में, वकाना अर्शहु और था उसका अर्श इससे पहले, अलल मा पानी पर, लियब्लुवकुम ये सब क्यों पैदा किया, ताकि तुम्हें आजमाए, अय्युकुम के कौन अहसनु अमला तुम्हें अच्छे अमल करता है, वला इन और अगर, उल्टा आप कहें इनको कि इन्नकुम के यकीनन तुम, मबऊसून उठाए जाओगे, मिम बादिल मौत मौत के बाद, लयकूलन्ना तो ज़रूर कहेंगे, अल्लादीना वो जो काफरू काफिर हैं, इन हाजा ये तो नहीं इल्ला सिहरुम मुबीन मगर खुला जादू, वला इन अखरना अगर हम मौखर कर दें, अनहुम उनसे, अल अज़ाबा अज़ाब, इला उम्मा एक मुद्दत तक, मादूदा गिनती की, लयकूलुन्ना तो ज़रूर कहेंगे, मा यहबिसु किस चीज़ ने इसे रोका है, अला खबरदार हो जाएं, यौमा के जिस दिन, या तीहिम आ जाएगा उन पर आज़ाब, लैस मसरूफा तो नहीं फेरा जाएगा, अनहुम उनसे, वहाका बिहिम और घेरेगा उन्हें, मा कानू बिही वो अजाब थे वो जिसका, यस्तहज़िऊन मजाक उड़ाते, वला इन और अगर, अज़क़ना इंसान हम चखाए इंसान को, मिन ना रहमा अपनी रहमत का मज़ा, सुम्म नज़ानाहा फिर हम छीन लें उस रहमत को, मिन हो उससे, इन्नहू तो बेशक वो, ला याऊसुन कफूर ज़रूर मायूस नाशुक्र हो जाता है, वाला इन अजक ना हो और अगर हम चखाएं उसे, नामा अपनी नेमत का मज़ा, बाद दर्रा बाद उस मुसीबत के, मस्सत हो जो उसे पहुंची हो, ला यकूलन्ना तो ज़रूर कह उठेगा, ज़हबत सैयात के दूर हो गई सब मुसीबतें, अन्नी मुझसे, इन्नहु बेशक वो, लफारिहुन बड़ा खुश होने वाला, फखूर बितराने वाला है, इल्लल्लज़ीना सबरू मगर वो लोग जो सब्र करते हैं, वामिलुस्सालिहात और अच्छे अमाल करते हैं, उलाइक ये वही हैं, लहुम मग़फ़िरा जिनके लिए बख्शिश भी है, व अजरुन कबीर और बड़ा अजर भी, फ़लअल्लका तो क्या ये होगा, तारिकुन बादा या आप छोड़ दें कुछ हिस्सा, मा यूहा उसका जो वही की जाती है, इलैक आपकी तरफ, वदाइक और तंग हो जाए बेही इससे, सदरु आपका सीना, आई यकूलू इस वजह से कि काफिर कहते हैं, लौ ला उन्ज़िला क्यों नहीं उतरा, अलैहि इन पर कंजुन कोई खजाना, औजा या क्यों नहीं आता, माहू उनके साथ मालक कोई फरिश्ता, इन्नमा बेशक सिर्फ, अंता आप तो, नज़ीर डराने वाले, वल्लाहु और अल्लाह, अला कुल्लि शय हर शय पर वकील निगहबान,
ام یقولون، کیا یہ کہتے ہیں افترا کہ قرآن کو اس نے یعنی نبی نے خود بنا لیا؟ قل، آپ فرمائیے فاتو، ایسا ہے تو تم بھی لے آؤ، بیاشرین کوئی دس، سورین صورتیں، مثلی اس جیسی، مفتریات گھڑی ہوئی، ودعو اور بلا لو اپنی مدد کے لیے، من استطعتم جن کو بلا سکتے ہو، من دون اللہ اللہ کے سوا، ان کنتم اگر تم صادقین سچے ہو، فإلم تو اگر نہ، یستجیبو لکم جواب دے سکے تمہیں، فعلمو تو پھر جان لو، انما یہ قرآن انزلا اتارا گیا ہے، بعلم علم سے، اللہ ہی کے، واللہ الہ اور یہ کہ نہیں کوئی معبود اللہ اس کے سوا، فہل انتم تو کیا اب تم مسلمون اسلام قبول کر لو گے، من کانا جو ہو، یرید چاہتا، الحیات الدنیا دنیا کی زندگی، وزینتہا اور اس کی زینت، نوفی الیہم تو ہم پورا بدلہ دیں گے انہیں، اعمالہم ان کے اعمال کا، فیہا اس دنیا میں، وہم فیہا اور وہ اس میں، لا یبخسون کچھ کم نہ کر پائیں گے، اولئک الذین یہ وہ لوگ ہیں، لیس لہم کہ نہیں جن کے لیے، فی الآخرتی آخرت میں، الا النار مگر آگ، وحبط اور برباد ہو گیا، ما صنعوا جو کچھ انہوں نے کیا، فی ہا دنیا میں، وباطل اور باطل ہی ہونا تھا، ما کانو جو وہ تھے، یا معلوم کرتے، افمن کانا تو کیا وہ شخص جو علی بینہ روشن دلیل پر ہو، من ربہ اپنے رب کی طرف سے، ویتلوہ اور آئے اس پر شاہد ایک گواہ بھی، منہ اللہ کی طرف سے، ومن قبلہ اور اس سے قبل، کتاب موسیٰ کتاب موسیٰ بھی یعنی وہ بھی آ چکی ہے، اور امامن کے وہ امام ہیں، ورحمہ اور رحمہ، اولئک یہ لوگ تو، یؤمنون بہ ایمان لاتے ہیں اس پر، ومن اور جو، یکفر بہ کفر کرے اس کے ساتھ، من الاحزاب مختلف گروہوں سے، فالنار تو آگ ہی، موعد اس کے وعدے کی جگہ ہے، فلا تاکو تو نہ ہو اے سننے والے، فی مریا شک میں، من اس کے متعلق، انہ الحق بے شک یہ حق ہے، من ربک تیرے رب کی طرف سے، ولیکن اور لیکن، اکثر الناس اکثر لوگ، لا یؤمنون ایمان نہیں لاتے، ومن اظلم اور کون زیادہ ظالم ہے، ممن اس شخص سے، افترا جو بہتان لگائے، علی اللہ اللہ پر، کاذبہ جھوٹا، اولئک یہ لوگ، یعرضون پیش کیے جائیں گے، علی ربہم اپنے رب کے حضور، ویقول اور کہیں گے، الاشہاد گواہ، ہؤلاء الذین یہی ہیں وہ جنہوں نے، کذبوا جھوٹ بولا تھا، علی ربہم اپنے رب پر، علی خبردار، لعنت اللہ لعنت ہو اللہ کی، علی الظالمین ظالموں پر، الذین یصدون وہ جو روکتے ہیں، عن سبیل اللہ اللہ کی راہ سے، ویبغونہا اور تلاش کرتے ہیں اس میں عوجا، کجی یعنی ٹیڑھ، کوئی نہ کوئی
टेढ़ और कजी इसमें से ढूंढते हैं। वहुम बिल आखिरती, और वो आखिरत का हुम काफिरुन, इनकार करते हैं। उलाइका बोलो लम यकूनु, नहीं है मुअजिज़ीन, आजिज़ करने वाले। फिल अर्द ज़मीन, वमा काना लहुम, और ना ही उनके लिए होगा मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा मिन औलिया कोई मददगार। युदाफ कई गुना कर दिया जाएगा, लाहुल आज़ाब उनके लिए आज़ाब। मा कानू ना तो वो थे, यस्ततीउन इस्तेआत रखते, असम सुनने की, व मा कानू और ना वो, युबसिरून देख सकते। उलाइकल्लज़ीना यही वो लोग हैं जिन्होंने खासिरू सारे में डाल दिया, अनफुसहुम अपने आप को, और दुल्ला अनहुम और गुम हो गए उनसे, मा कानू वो जो थे, यफ्तरून बहतान घटते, लाजरमा यकीनन अन्नहुम यही लोग हैं, फिल आखिरती आखिरत में, हुमुल अखसरून जो सबसे ज़्यादा खसारे में होंगे। इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलू और अमल किए, अस्सालिहात ने, व अखबतू और रजूलाए आजज़ी से, इला रब्बिहिम अपने रब की तरफ, उलाइका यही लोग, अस्हाबुल जन्ना हम फीहा खालिदून वो इसमें हमेशा रहें। मसलुल फरीक़ैन मिसाल उन दोनों फरीकों की ऐसे हैं, कल अमा जैसे एक अंधा, वल असम वल असम और बहरा हो, वल बसीर और दूसरा देखने, व समीर और सुनने वाला। हल यस्तवी यानी मसला, क्या बराबर है उन दोनों की मिसाल, अफला तज़क्करून क्या तुम गौर फिक्र नहीं करते। वलक़द अरसलना नूहन इला कौमिही इन्नी लकुम बेशक मैं तुम्हें नज़ीरुम मुबीन अल्लाह ताअबुदू ये कि तुम ना इबादत करो किसी की इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह। इन्नी अखाफु बेशक मैं डरता हूँ, अलैकुम तुम पर, अज़ाब यौमिन अलीम अज़ाब से दिन के दर्दनाक, यानी दर्दनाक दिन के अज़ाब से। फ़क़ाला तो कहने लगे, अलमालाउल्लज़ीना वो सरदार जिन्होंने काफारू कुफ्र किया था, मिन कौमी ही उनके कौम की, मा नराका नहीं देखते हम तुम्हें ऐ नूह, इल्ला बशरन मगर एक आदमी, मिसलना अपनी ही तरह का, वमा नराका और हम नहीं देखते कि इत्तबाका तुम्हारी पैरवी किसी ने की हो, इल्लल्लज़ीना सिवाय उन लोगों के, हम अराज़िलुना जो हम में जलील व हकीर हैं, बादी अर्राई सरसरी नज़र वाले हैं, वमा और ना ही नरालकुम हम देखते हैं तुम्हारे लिए, अलैना अपने ऊपर, मिन फ़ज़ल कोई फजीलत, बल नज़ुन्नुकुम बल्कि हम तो तुम्हें ख्याल करते हैं, काज़िबीन झूठा, माज़ल्लाह। क़ाला या कौम फरमाया नूह ने, ऐ मेरी कौम, और आई तुम भला ये बताओ कि इन कौन तो, अगर हूँ मैं, अला बैना रोशन दलील पर, मेर रब्बी अपने रब की तरफ से, व आतानी और उसने मुझे अता की हो, रहमा मिन इंदही फाउमियत फिर पोशीदा कर दी गई हो उसकी हकीकत, अलैकुम तुम पर, अनुल्ज़िमुकुमुहा
तो क्या हम जबरन लाजिम करें तुम पर उसको मानना, व अन तुम लहा, हालांकि तुम उसको कारिहोन नापसंद करते हो। भैया कौम, और है मेरी कौम, ला असअलुकुम अलैहि माला इन अजरिया इल्ला अलल्लाह वमा अना बितवारिदिल्लज़ीना आमनू इन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम वलाकिन्नी अराकुम कौमन तजहलून। या कौम, मैं यंसुरुनी मिन अल्लाह इन तरत्तुहुम अफला तज़क्करून। बार बार ऐसे अल्फाज आ चुके हैं ना, और आसान अल्फाज हैं। अभी इसलिए थोड़ा सा बीच में मैंने रिपीट नहीं किया कि आप अपनी जिम्मेदारी से इसको पढ़ रहे हैं माशाल्लाह, तो इस वजह से मैं खामोश हो गई। वला अकूलु लकुम, और मैं नहीं कहता तुमसे, इंदी कि मेरे पास खज़ाइनुल्लाह अल्लाह के ख़जाने हैं, वला और ना ही ये आलमुल ग़ैब कि मैं खुद इल्मे ग़ैब जानता हूँ, वला अकूलु और ना कहता हूँ इन्नी मलक कि मैं फरिश्ता हूँ, वला और ना ही अकूलु कहता हूँ लिल्लज़ीना उन लोगों के मुतालिक तज़दारी के हकीक जानती हूँ जिन्हें आयुनुकुम तुम्हारी निगाह लायुतियहुमुल्लाह कि हरगिज़ ना देगा उन्हें अल्लाह खैरा कोई भलाई। अल्लाहु आलम बिमा फी अन्फुसिहिम इन्नी इज़ल्लमिन अज़्ज़ालिमीन। क़ालू वो बोले या नूह ए नूह क़द जादलतना तुम हमसे झगड़ते हो, फ़अक्सरता बस बहुत ज़्यादा तुमने जिदालना हमसे झगड़ा किया, फ़ातिना तो तुम ले आओ बीमा ताईदुना वो आज़ाब जिसका वादा देते हो, इन कुंता अगर तुम हो मिनस सादिकीन सच्चे। क़ाला नूह ने फरमाया इन्नमा यातीकुम बेशक लाएगा तुम्हारे पास बिहिल्लाह उसको अल्लाह ही इंशाअल्लाह अगर चाहेगा, वमा अंतुम और तुम नहीं बेमोअजिज़ीन अल्लाह को आजिज़ कर से, वला यन्फ़ऊकुम और ना नफ़ा देगा तुम्हें नुस्ही मेरा नसीहत करना, इन अरदतु अगर मैं इरादा करूँ अन अंसहा खैरख्वाही का लकुम तुमसे, इन काना अगर हो अल्लाह अल्लाह युरीदु चाहता आयु हुयकुम कि तुम्हें गुमराह कर दे, हुवा रब्बुकुम वो तुम्हारा रब है, व इलैही और उसी की तरफ तुरजाउन तुम लौटाए जाओ। अम यकुलून क्या ये कहते हैं इफ्तरो कि उन्होंने खुद कर लिया, कुल आप कहिए इन इफ्तरैतुहु अगर मैंने खुद ये गढ़ा है फअलैया तो मुझी पर है इजरामी मेरे जुर्म का वबाल, व अना बरीउन और मैं बरी उस जिम्मा हूँ मिम्मा तुजरिमून उनसे जो तुम जुर्म करते हो। जी अब हम तफसीर पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा 12वां पारा शुरू हो रहा है, तो इसके आवाज़ में जो मज़मून आ रहा है वो यकीनन पिछले मज़मून के साथ ही रब्त में आ रहे हैं। आमतौर पे एक सूरत जो होती है ना, एक सूरत वो जब मुकम्मल होती है तो जो मौजूआत उसके अंदर आते हैं वो वहाँ मुकम्मल हो जाते हैं।
कभी कभी सूरत के पिछले मौजूआत भी अगली सूरत में चल रहे होते हैं और कभी वो खत्म हो जाते हैं। तो पारा जो होता है, पारे के अंदर जो मौजूआत पीछे होते हैं वही आगे चल रहे होते हैं, वो खत्म नहीं हो जाते। तो यहां अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस आयत से इस पारे का आगाज किया कि वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्कुहा, जमीन पे चलने वाला कोई जानदार ऐसा नहीं जिसका रिस्क अल्लाह के जिम्मा करम पर ना हो। ये बात तो हमें समझ है ना, कोई मामूली से मामूली कीड़ा मकोड़ा ही क्यों ना हो और बड़े से बड़ा कोई जानवर क्यों ना हो, सबको रिस्क कौन देता है? अल्लाह देता है। और वो हर एक के ठिकाने को भी जानता है और उसके सपुर्द किए जाने की जगह को भी जानता है। और ये जो कुछ भी है ये सब कुछ कुल्लुम फी किताबिम मुबीन, एक साफ बयान करने वाली किताब में लिखा हुआ है। अल्लामा अहमद सावी फरमाते हैं इस आयत से ये मतलब नहीं निकलता कि जानदारों को रिस्क देना अल्लाह पे वाजिब है। उसने कहा ना कि अल्लाह के जिम्मा करम पर है, अल्लाह पर है। अल्लाह पर का मतलब ये नहीं कि अल्लाह पे वाजिब है, वाजिब का ये मतलब होता है कि किसी दूसरे ने आपको उसकी जिम्मेदारी दी हो। हमारे ऊपर जो चीज वाजिब होती है वो हम खुद वाजिब करते हैं, अल्लाह की तरफ से वाजिब होती है। नमाज जैसे वितर वाजिब है तो वो किसकी नमाज है? अल्लाह की। अल्लाह ने हमारे ऊपर वाजिब किए। कोई सदका वाजिब है, जक़ात वाजिब है, हज वाजिब है। वाजिब और फर्ज बाज़ोकात एक दूसरा लफ्ज़ जो होता है वो एक दूसरे के माने के लिए भी बोला जाता है, कभी वाजिब फर्ज के माने में भी बोला जाता है, ठीक है। तो हमारे ऊपर वाजिब अल्लाह करता है, अल्लाह पे वाजिब कौन करता है? अल्लाह पे वाजिब कौन करता है बोले? सबको पता है कि कोई नहीं करता, कोई नहीं करता। फिर अल्लाह पे वाजिब कैसे है? ये ऐसे वाजिब है जैसे हम किसी अपने से बड़ी हस्ती के पास जाते हैं और उनकी शफकतों या उनकी मेहरबानियों पर हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि बहुत शुक्रिया आपने हमारी मदद की, हमारा काम किया। या कोई नेक सीरत ऑफिसर किसी जगह पे बैठा हो या कोई जिम्मेदार वजीर अपनी सीट पे बैठा हो तो उसके काम करने पर हम कहें कि भाई आपका बेहद शुक्रिया, आपने हम जैसों को नवाजा, हमारा काम किया। तो जो नेक आजजी इंकिसारी पसंद जो शख्स होता है या जिम्मेदार शख्स होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है, वो क्या कहता है? मैंने कोई एहसान नहीं किया, ये मेरा फ़र्ज है, ये मेरा फ़र्ज है, ये मेरे ऊपर लाजिम है। ऐसे गुफ्तगू होती है ना। अब उसके ऊपर हमने लाजिम तो नहीं किया, ये उसका बड़ा पन है ना। वो कहता है कि ये मेरे ऊपर, आपकी खिदमत करना मेरे ऊपर लाजिम है। वो कहता है मैं आपका खादिम हूँ। हमने उसे खादिम कहा? हमने बोला कि तू हमारा खादिम है। और अगर कहें तो क्या होगा? ये तो एक इंतहाई गलत तरीका और एक गुस्ताखी वाला लफ्ज होगा ना। तो अगर वो अपने आप को कहता है कि मैं आपका खादिम हूँ जी, मुझे आपकी खिदमत करके खुशी और मेरे ऊपर ये लाजिम है कि मैं आपकी खिदमत करूँ, तो उसका कहना अपनी बड़ाई के लिए होगा और वो हमसे मोहब्बत की वजह से ऐसा जुमला कहेगा। यानी एक थोड़ा सा हिस्सा मिसाल को समझाने के लिए मैंने मिसाल दी, वरना अल्लाह की मिसाल बंदे के साथ तो वो बराबर नहीं होती है। लेकिन हम चीज़ों को समझने के लिए मिसाल पेश करते हैं और उसमें से वो जुज जो हमारी समझ के लिए काफ़ी होती है हम उसी को लेते हैं। तो अब यहाँ ये बात हमारी समझ में आ जाती है कि जब कोई बहुत बड़ी हस्ती हमें ये कहती है जी हम आपके खादिम हैं, हम आपके खिदमत के लिए बैठे हैं,
तो खिदमत के लिए वो कैसे बैठे हैं? वो अपनी शफकतों की वजह से हमारी खिदमत कर रहे हैं, वो अपनी मोहब्बतों की वजह से वो कर रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जब ये कहता है कि अल्लाह पर बंदों का रिज्क लाजिम है या अल्लाह पर वाजिब है, तो अल्लाह पर किसी ने वाजिब नहीं किया, वो बंदों की शफकत और मोहब्बत की वजह से अपने जिम्मा करम पर अपनी शान से ले लेता है, कोई उसके ऊपर वाजिब नहीं करता। अगर हम ये कहें कि अल्लाह पे लाजिम है जी, अल्लाह ने तो करना ही करना है, क्यों करना है भाई? अल्लाह ने, अल्लाह पे किसने जिम्मेदारी लगाई है कि अल्लाह ने करना ही करना है? अल्लाह जब भी करेगा, जब भी अता करेगा, जब भी हमारी मुश्किलात हल करेगा, तो वो अपने कर्म से करेगा, उसके ऊपर किसी ने कोई चीज़ वाजिब नहीं की। तो यहाँ पर अल्लाह ही का मतलब है कि अल्लाह पर हर जानदार का रिस्क है। इसका ये मतलब है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी शान से, अपने कर्म से, अपने जिम्मे कर्म पर ले रखा है, और अगर वो ना दे तो कोई उसे मजबूर नहीं कर सकता। और अल्लाह तबारक व तआला ने ये बयान इसलिए फरमाया ताकि बंदे का तवक्कुल अपने रब पे कायम हो जाए, कि बंदा ये समझे कि मुझे रिस्क अल्लाह ने ही देना है। ये तवक्कुल की वजह से अल्लाह का लफ्ज इस्तेमाल किया। अगर बंदा सिर्फ असबाब इख्तियार कर ले, जैसा कि बहुत सारे बंदे आज भी कहते हैं, मैंने दिन रात एक कर दिया तो मेरी ये फैक्ट्री तैयार होगी, मैंने ना दिन देखा ना रात देखी, ना आराम देखा ना कोई काम किया, तो अब मैंने कामयाब तो होना ही होना था। अब बहुत सारे बंदे अपनी तरफ क्रेडिट ले जाते हैं, और अगर अल्लाह ना चाहे, मैं अक्सर मिसाल देती हूँ कि जब सुबह घरों से बहुत सारे मजदूर अपने औजार लेकर, सामान लेकर, खाना साथ बांध कर घरों से निकलते हैं मजदूरी करने के लिए, तो मंडी में जहाँ पे मजदूर बैठे होते हैं रोड के ऊपर, क्या सारे मजदूर जाके मजदूरी लग जाते? नहीं। कितने मजदूर हैं जो इंतहाई परेशानी में ख्वार होके खाली हाथ उसी तरह वापस आ जाते हैं? अगर उनकी मेहनत से रिस्क मिलना होता तो वो तो सारी तैयारी से गए थे, कुछ को मिल गया कुछ को नहीं मिला, तो पता क्या चला? असल रिस्क देना अल्लाह के जिम्मे है, इसलिए अल्लाह ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, और अल्लाह पाक ने अपनी तरफ तवज्जो दिलाई कि असबाब तुम इख्तियार करोगे, रिस्क देना मेरे जिम्मे है। इसलिए ये तुम्हें समझाया कि कहीं इस खुशफहमी में मुबतला ना हो जाना कि भाई मेहनत हम करते हैं, मुशक्क़त हम करते हैं, हुनर हम सीखते हैं, डिप्लोमा हम लेते हैं, सर्टिफिकेट चूंकि हमारे पास है तो अब रिस्क तो हमें मिलेगा ही मिलेगा, जॉब तो हमें मिलेगी मिलेगी। तो कितने नौजवान हैं वो इस हद तक तंग आ जाते हैं, जब जॉब नहीं मिलती, नौकरियाँ नहीं मिलती, तो खुदकुशी भी कर लेते हैं जाके। फिर तालीम किधर गई, डिग्री किधर गई, डिप्लोमा किधर गया? तो ये बात समझने वाली है, हमें अल्लाह पाक ने असबाब इख्तियार करने का हुक्म दिया है कि असबाब तुम इख्तियार करो, जो रिस्क देना है वो तुम्हारे असबाब ने नहीं देना, वो तुमने ये समझना है कि इल्ला अल्लाह रिज़्क़ुहा, हर जानदार का रिस्क अल्लाह के ज़िम्मे है, असबाब इख्तियार करना तुम्हारे ज़िम्मे, ताकि तुम्हें फारिग बैठ के खाने की आदत ना पड़ जाए। तुम मेहनत करो, तुम काम करो, उसके बदले में अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें रिज़्क़ अता फरमाए। तो ज़मीन के जानदारों का यहाँ पे ख़ास तौर पे जिक्र किया गया है। आप देखिए, दोबारा सुनिए अल्फाज, वमा मिन दाबतिन फिल अर्दी। ये जिक्र हम सब का और हमारे साथ इस ज़मीन पर रहने वाली मखलूकात का है। दाबा, दाबा कहते हैं हर उस जानदार को जो ज़मीन पर रेंगता है, चलता है। आम इस्तिलाह में दाबा कहते हैं चौपायों को, जैसे गाय भैंस बकरी वगैरह, आम इस्तिलाह में इनको कहते हैं। लुगत में दाबा हर उस जानवर जानदार को कहते हैं जो ज़मीन पर रेंगता है और अपने पैरों से चलता है। तो यहाँ जिक्र आसमानी मखलूक का नहीं, अल्लाह ने फरमाया उनको रिस्क कौन देता है? क्या रिस्क हमें मिलता है सिर्फ? नहीं, उनको भी अगर मिलता है तो जिक्र सिर्फ ज़मीन वालों को क्यों किया है?
इसकी वजह यह है कि जो ज़मीन पर रहने वाली मखलूकात हैं, जिस रिज्क की बात हो रही है, इस रिज्क के मोहताज सिर्फ वही हैं जो ज़मीन पर रहते हैं। हमारी जो मुख्तलिफ गिज़ाएँ हैं ना, इनके मोहताज सिर्फ हम हैं। हम से मतलब है जानवर हूँ, इंसान हूँ, हैवान हूँ, चुपाए हूँ, दरिंद चरिंद परिंद सब गिज़ाओं के मोहताज हैं जो ज़मीन पर रहते हैं। ज़मीन के नीचे हों या ज़मीन के ऊपर हों या पानियों में हों, वो सब ज़मीन ही कंसिडर होगी। अब जो आसमानी मखलूकात हैं उनका अल्लाह पाक ने जिक्र नहीं किया, इसलिए कि हमारे जैसी गिज़ा के वो मोहताज नहीं हैं। उनकी गिज़ा है लेकिन उनकी गिज़ा ऐसी नहीं है। मिसाल के तौर पे फरिश्ते हैं, हूरे हैं, गिज़ा तो उनकी भी है लेकिन उनका अल्लाह ने जिक्र नहीं किया, तो फिर उनको गिज़ा कौन देता है? गिज़ा उनको भी अल्लाह देता है लेकिन उनकी गिज़ा ऐसी नहीं जैसे हमारी गिज़ा है। उनकी गिज़ा अल्लाह की तस्बीह और तहलील है, अल्लाह का जिक्र उनकी गिज़ा है। हमारे जैसी गिज़ा की उनको ज़रूरत नहीं होती। तो अल्लाह तबारक व तआला हर एक के मुस्तकर को और मुस्तौदा को जानता है, यानी ठिकाने को और उसके सपुर्द किए जाने वाली जगह को। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं कि मुस्तकर से मुराद वो जगह है जहाँ पे बंदा रहता है, दिन रात गुजारता है, जो हमारी ये दुनिया है। और मुस्तौदा से मुराद वो जगह है जहाँ वो दफन किया जाता है, यानी उसकी कब्र। तो अल्लाह उसको भी जानता है, इसको भी जानता है, उसके इल्म से कोई चीज़ बाहर नहीं है। और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद फरमाते हैं कि मुस्तकर से मुराद माओ के पेट है, वो भी तो बच्चे के रहने की जगह होती है 9 महीने तक। तो मुस्तकर से जगह माओ के पेट यानी रहम है, और मुस्तौदा से मुराद वो जगह है जहाँ उस बंदे को मौत आती है। तो अल्लाह ताला उसको भी जानता है, अल्लाह ताला इसको भी, मतलब किसी हाल में किसी मकाम पर भी बंदा अल्लाह से पोशीदा, और इसी तरह कोई और जानदार भी अल्लाह से पोशीदा नहीं। फिर कुल्लुन फी किताबी मुबीन, ये सब कुछ एक रोशन किताब के अंदर या वाजे बयान कर देने वाली किताब के अंदर मौजूद है। वो किताब कौन सी किताब है? वो किताब है लौहे महफूज। लौहे महफूज में हर मखलूक की डिटेल मौजूद है और वहाँ तारीर है, और ये तफसील और तहरीर वहाँ क्यों मजकूर है, क्या हिसाब किताब रखने के लिए अल्लाह को लिख कर रखने की ज़रूरत थी इसलिए? इसके बगैर इतनी सदियाँ इस कायनात की हैं और अरबों लोग हैं इस कायनात में, तो उन सब का हिसाब रखना चूँकि ज़रूरी भी था, अल्लाह के इल्म में है भी, तो इसको महफूज रखने के लिए क्या ज़रूरी था कि अल्लाह लोहे महफूज में लिख लिख के रखे? इसलिए लिखा, आपको क्या समझ आ रही है, इसलिए लिखा नहीं तो किस लिए लिखा? अल्लाह को तो भूल जाने का कोई ख़तरा ही नहीं था। भूल जाना ऐब है, तो अल्लाह हर ऐब से मुनज़्ज़ह है, वो पाक है, इसलिए लिखा कि अल्लाह पाक अपने जिन मुकर्रब बंदों को वो नज़र अता करेगा कि चिटाइयों पे बैठ के लोहे महफूज की तारीफें पढ़ेंगे, उनकी इत्तिला के लिए अल्लाह करीम ने लोहे महफूज के ऊपर ये सारी चीज़ें नोट करवाई। तो इससे क्या पता चला? इससे फिर ये पता चला कि अल्लाह के वो बंदे, वो वली हूँ या नबी हूँ, जो लोहे महफूज पे नज़र रखते हैं, तो लोहे महफूज पे तो लिखा हुआ है कि कौन कहाँ पैदा होगा, कहाँ मरेगा, कहाँ रहता है, कहाँ उसकी कब्र होगी। तो अल्लाह की अता से फिर अल्लाह के वलियों को भी ये इल्म मिल गया कि कौन कहाँ पैदा होगा, किस माँ के रहम से जन्म लेगा और किस कब्र में दफन किया जाएगा। ये अल्लाह ने अपने मुकर्रब बंदों को भी इल्म अता कर रखा है। वो वही अल्लाह है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया, और उसका अर्श तो पानी पर था,
उसका अर्श तो पानी पे था। ये पानी के ऊपर अर्श होने का क्या मतलब है, इसको जरा समझिए। छह दिनों वाली बात तो हमने पीछे भी कई मरतबा पढ़ी, असमावात वल अर्ध, समावात समा की जमा है, ज्यादा आसमान, और अर्ध की जमा अर्दीन होता है, लेकिन अल्लाह अक्सर जगहों पर सिवाय एक जगह के अर्ध ही इस्तेमाल करता है। जमीन के लिए एक का लफ्ज और समावात के लिए ज्यादा का लफ्ज, हालांकि सात ही जमीनें हैं और सात ही आसमान, तो जमीन के लिए एक का लफ्ज क्यों इस्तेमाल होता है और आसमान के लिए ज्यादा का क्यों होता है? एक इसलिए अगरचे दोनों साथ साथ हैं, लेकिन जो आसमान है ना, आसमानों के बनाने में हर आसमान का मटेरियल दूसरे से जुदा है, ये बात याद रखिए। आसमानों में हर आसमान का मटेरियल जुदा है। मसलन कोई आसमान लोहे का है, कोई आसमान तांबे का है, कोई चांदी का है, कोई सोने का है, कोई जमुरद का है। अब ये मुख्तलिफ आसमान मुख्तलिफ मटेरियल के हैं, इसलिए इनके लिए असमावात आते हैं। और जमीन के लिए एक जमीन का मतलब एक तो ये है कि ये जमीनें जितनी भी हैं सारी मट्टी की हैं, एक ही मटेरियल है, इसलिए एक ही बोल दिया जाता है। दूसरी बात ये कि हर आसमान के दरमियान इतना फासला जितना जमीन और पहले आसमान के दरमियान फासला है, जबकि जमीनें जो हैं वो आपस में इस तरह जुड़ी हुई हैं जैसे प्याज के छिलके एक दूसरे के ऊपर तो होते हैं, मगर वो सारे इस तरह जुड़े होते हैं कि एक दूसरे से जुदा कोई भी नहीं होता। तो इसलिए इस लफ्ज के इस्तेमाल करने में ये फर्क है। और छह दिनों में पैदा किया, छह दिनों में पैदा करने का मतलब ये है कि जितना वक्त एक दिन का होता है ना, इतना इतना वक्त लगा, क्योंकि जिस वक्त आसमान बने थे उस वक्त दिन और रात तो थे ही नहीं, दिन और रात तब बने जब चांद और सूरज पैदा किए गए, चांद और सूरज तब पैदा किए जब आसमान बन गए, तो आसमान पहले बने तो फिर दिन कब थे वहां, दिन तो थे ही नहीं। तो दिनों का मतलब ये है कि जितना वक्त दिन का होता है उतने उतने छह मरहलों में आसमान और जमीन पैदा किए, या इसका मतलब है कि छह दौर छह मरहले गुजरे जिन छह के अंदर अल्लाह ने ये सारी चीजें पैदा की। अर्श पानी पे होने का मतलब ये है कि एक अल्लाह का अर्श था और अर्श के नीचे सब पानी पानी था, पानी के अलावा कोई मखलूक अभी अल्लाह ने पैदा नहीं की थी, ना जमीन ना कोई और चीज, बस पानी था और ऊपर अल्लाह करीम का अर्श था। और इससे यह भी पता चला कि अर्श और पानी ये दो चीजें आसमानों और जमीनों के भी पैदा करने से पहले के पैदा हो चुके हैं, और इसी तरह चूंकि नीचे सारा पानी था ऊपर अर्श था और कोई मखलूक कभी बनी नहीं थी, इसलिए कहा गया कि अल्लाह का अर्श पानी पर था। अल्लाह अकबर। अल्लाह पाक ने फरमाया कि हमने ये नेमतें क्यों बनाए, इसलिए बनाए कि अल्लाह पाक को मकसूद ये था कि अपने बंदों की आजमाइश करें, लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, तुम्हें नेमतें इसलिए अता की कि इनके जरिए तुम्हारा पता चले कि तुम इम्तिहानात में कामयाब होते हो या फेल हो जाते हो, अल्लाह की नेमतें मिलने पर तुम शुक्र गुजार बंदे बनते हो या गफलत वाले बनते हो और नाशुक्रे बन जाते हो, तो इसका अंजाम मुरतब करने के लिए अल्लाह ने अपनी सारी नेमतें फिर पैदा की। अब इस बात से हर अकलमंद इंसान के लिए ये समझना ज़रूरी है, वो गौर कर ले कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें नेमत दे के आजमाया तो इन आजमाइशों में हम कितने कामयाब हुए, हम कामयाब हैं भी कि नहीं। हजरत हातिम असम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ऐ लोगों, जब तुम अपने रब की नाफरमानी करो और सुबह इस हाल में करो कि तुम अल्लाह ताला की नेमतों को अपने ऊपर फरावानी के साथ देखो, तो फिर सोचो
غور کرو, یہ مقام غور ہے کہ تم نے نافرمانیاں کی, اللہ پاک کی بات نہیں مانی, فاسق و فاجر بھی رہے, اس کی نعمتیں بھی کھا رہے ہیں اور نعمتیں کم بھی نہیں ہو رہی. یہ علامت ہے اس بات کی کہ اگر تمہاری نافرمانیوں کے باوجود بھی اللہ تم سے نعمتیں نہیں لے رہا تو پھر تمہیں آہستہ آہستہ عذاب کی طرف لے جا رہا ہے. پھر اس کو سمجھو کہ نافرمانیوں کے باوجود بھی نعمتوں کا کم نہ ہونا یہ عذاب کی طرف کا سفر ہے, کسی بھی وقت عذاب آ جائے گا. اور اگر ہم اخرنا عنہم العذاب الى امت معدودہ, اگر ہم ان سے کچھ گنتی کی مدت تک کے لیے عذاب میں دیر کر دیں, یہ اللہ فرما رہا ہے یہ کافروں اور مشرکوں اور منافقوں کے لیے. پیچھے والی آیت میں کافروں کے بارے میں تھا نا ارشاد کہ ان لوگوں نے قرآن کے بارے میں کہا تھا کہ قرآن کھلم کھلا جادو ہے, آپ کو یاد ہے نا کہ اے حبیب یہ آپ کو جھٹلاتے ہیں. اللہ پاک نے اس کی وضاحت فرمائی. ابھی اس آیت میں ان کافروں کی ایک اور باطل بات کا ذکر ہو رہا ہے, وہ کیا ہے کہ نبی علیہ السلام نے کافروں کو جس عذاب کا وعدہ دیا تھا وہ وعدہ جب جلدی پورا نہیں ہوا, ان کی کوشش اور خواہش کے مطابق مؤخر ہوا, تو کافر مذاق اڑانے لگے, پھر اور نبی علیہ السلام کو جھٹلانے لگے کہ بھائی کس وجہ سے ہمارا عذاب روکا گیا, پھر ہمارے اوپر عذاب آیا کیوں نہیں. اللہ پاک نے اس بات کا جواب دیا کہ جب وہ وقت آ جائے گا جسے اللہ نے تمہارے عذاب کے لیے متعین فرمایا ہے تو ہم عذاب نازل کریں گے. یہ کس بات کا مذاق اڑا رہے ہیں, وہ عذاب کوئی طاقت ان سے ٹال نہیں سکے گی, نہ ان کو بچا سکے گی, بلکہ اپنے وقت پر جب عذاب آئے گا تو پھر ان سب کو اپنے گھیرے میں لے لے گا. تو یاد رکھیے کہ جب گناہ کر کے بھی ظلم کر کے بھی انسان اللہ کے عذاب سے بے خوف ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بندہ خود اپنی ہلاکت کو دعوت دے رہا ہے, اور یہی نافرمانی اور یہی غفلت اور یہی بے خوفی اس کی ہلاکت کا سبب بن جایا کرتی ہے. لہٰذا کسی بھی ایمان والے کو یہ زیب نہیں دیتا اور کسی مومن کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ اللہ کے خوف سے بے خوف ہو جائے, اللہ کے عذاب سے نہ ڈر ہو جائے اور وہ یہ سمجھ بیٹھے کہ نہیں نہیں ہمارے اوپر تو کوئی عذاب نہیں آنا, عذاب تو دوسروں پہ آئے گا, ہمیں تو اللہ چھوڑ دے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا, آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے مجھے میری عزت کی قسم میں اپنے کسی بندے پہ نہ تو دو خوف جمع کروں گا اور نہ دو امن جمع کروں گا. کیا سمجھ آئی؟ کسی بندے پہ دو خوف اکٹھے نہیں ہوں گے, ایک ہی خوف رہے گا, اور دو امن کسی بندے پہ جمع نہیں ہوں گے, ایک ہی امن رہے گا. مطلب کیا ہے؟ یا امن یا خوف. دو امن کا مطلب کیا ہے اور دو خوف کا مطلب کیا ہے اسے سمجھیے گا. اللہ نے فرمایا کہ اگر بندہ دنیا میں مجھ سے ڈرے گا تو قیامت کے دن میں اسے امن دوں گا. دو خوف جمع ہونے کا کیا مطلب ہے کہ اگر دنیا میں بھی مجھ سے ڈرتا رہا تو پھر قیامت میں اسے ڈراؤں گا نہیں, بلکہ اس کے لیے امن ہی امن ہوگا. اور جو بندہ دنیا میں مجھ سے امن میں رہا, امن میں رہا کا مطلب نہ ڈر ہو گیا, بے خوف ہو گیا, تو قیامت کے دن اسے خوف میں مبتلا کروں گا, پھر وہاں اسے امن نہیں دوں گا. اس کا یہ مطلب ہے. ہمارے بزرگ, ہمارے اسلاف اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بہت دور رہا کرتے تھے اور اس کی اطاعت و فرما برداری میں ہمہ وقت مصروف رہا کرتے تھے, مگر یاد رکھیں وہ اس بات پہ بھی کبھی مطمئن نہیں ہوئے کہ بھئی ہم تو بڑے نیک ہیں, ہمیں بلا عذاب کیوں ہوگا, ہم تو بڑے نیک ہیں, ہمیں آخرت میں ڈرایا کیوں جائے گا اور دوزخ میں کیوں ڈالا جائے گا. بلکہ ان لوگوں کی سعادت مندی کا عالم یہ ہوتا تھا, ہر قدم اللہ کی مرضی پر, ہر لمحہ
अल्लाह की फरमा बरदारी में गुजारने वाले वो लोग इसके बावजूद अल्लाह की नाराज़गी और अल्लाह के अजाब से बेहद डरा करते थे, वो कभी भी इस बात पे मुतमईन नहीं हुए कि हमारी नेकियां इस काबिल है कि अल्लाह हमें अजाब नहीं दे, वो फिर भी डरते रहते थे। अल्लाह अकबर। सुनिए, हज़रत सिरवी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह कितने बड़े बुजुर्ग हैं, बेशुमार लोग उनका नाम जानते हैं। अल्लाह पाक के मुकर्रबीन में से एक अल्लाह के वली हैं। वो कहते थे मेरी ये ख्वाहिश है, ये बगदाद में रहते थे, बगदाद के लोगों में रहते, बगदाद के लोग सारे उनको जानते, वहाँ के ये बड़े मशहूर बहुत बड़े अल्लाह के वली थे। तो ये कहते थे कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं बगदाद में ना मरूं, बल्कि बगदाद के अलावा कहीं जाके मेरा इंतकाल हो जाए। वजह क्या थी, ज़रा वजह सुनिए और सर से ले कर पैर तक अपना जायज़ा लीजिए। वजह ये थी, इतने मुकर्रब इलाही, इतने नेक और इतने बरगुज़ीदा बंदे, वो कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि मुझे बगदाद में मौत ही ना आए। पूछा गया क्यों मौत ना आए आपको बगदाद में, कहते हैं कि मुझे डर है कि लोग अगर मेरे मरने के बाद मुझे कब्र में दफन करें तो मेरे गुनाहों की वजह से कब्र मुझे बाहर ना फेंक दे। और यहाँ तो सारे लोग मुझे जानते हैं, तो मैं कहीं लोगों के दरमियान रुसवा ना हो जाऊं, इस कदर खौफ था कब्र का, इतना डर था अल्लाह का और इतना खौफ था अल्लाह के अजाब का। सामियाते मोहतरम, अगर हम जरा अपना जायजा लें और अपने आप को देखें कि पल्ले एक अमल अच्छा नहीं है, मगर हमने जन्नतें अपने नाम लगवाई हुई हैं। हम तो ये समझते हैं कि जन्नतें तो हमारे नाम लगी हुई हैं, हमें तो किसी बात का डर ही नहीं। और इधर अल्लाह के इतने इतने जलीलुल कदर बनी इस मकाम पे पहुंचे हुए लोगों के खौफ का और डर का ये आलम है। हमें कितना डरना चाहिए, हमें अपने अमाल का कितना मुहासबा करना चाहिए। एक ये बात हजरत सिरवी सख्ती की हमारी जिंदगी बदलने के लिए काफी है। अल्लाह फरमा रहा है कि और अगर हम इंसान को अपनी रहमत का मजा दें, मज़ा देने के बाद उससे छीन लें, तो बस ये बड़ा नाउमीद और नाशुकरा हो जाता है। इससे मुराद बाज़ औक़ात तो मुतलक इंसान रहता है, और बाद मुफस्सरीन ने लिखा कि इस इंसान से मुराद काफिर है जो अक्सर ऐसा करता है। खुलासा इसका ये है, अल्लाह फरमा रहा है कि अगर हम इंसान को अपनी कोई रहमत दें, मिसाल के तौर पे सेहत दी, अमन दिया, बड़ा रिस्क दिया, दौलत अता की, और फिर उसके ऊपर आजमाइश आ जाए, इनमें से कोई चीज़ वापस ले लें और उसे मुसीबत में मुबतला कर दे, तो क्या करता है वो हमारी नेमतों से मायूस हो जाता है और अल्लाह के फजल से अपनी उम्मीद को ख़त्म कर देता है और सब्र पर कायम नहीं रहता, अल्लाह की रजा पर साबित कदम नहीं रहता, और जो पहले हमने नेमतें दी थी उनकी भी नाशुक्री करने लग जाता है। अब आप सोचिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ हमें क्या सबक दिया कि नेमतें देना भी अल्लाह के हाथ में है और लेना भी, तो इंसान की जिम्मेदारी क्या है? जब वो दे तब भी खुशी मनाओ, तब भी उसका शुक्र अदा करो, और जब वो ले तो फिर सब्र करो, सब्र के साथ उसकी रजा हासिल करने की कोशिश करो। तुम्हारा सब्र हो सकता है अगले वक्त में पहले से भी तुम्हें ज्यादा अदा करवा। फिर आगे फरमाया कि अगर हम उसको उस मुसीबत के बाद जो उसे पहुंची दोबारा नेमत का मजा दे तो जरूर कहेगा कि बुराइयां मुझसे दूर हुई, बेशक वो खुश होने वाला, बड़ाई मारने वाला, तकब्बुर करने वाला, फख्र करने वाला होता है। यानी वो तो ये समझता है कि बस ये मेरा हक था, मेरा कोई ले नहीं सकता था, मेरा हक था, मुझे वापस मिल गया। और वो पहले भी अपनी चुदराहटों पे तकब्बुर करता था, अब और ज़्यादा करने लग गया। तो अल्लाह को ना वो तरीका पसंद है ना अल्लाह को ये तरीका पसंद है। अल्लाह को कौन सा तरीका पसंद है? अल्लाह पाक ये बताना चाहता है कि मुसीबत के दूर होने और नेमत के मिलने पर बंदे को नाशुक्री करके पहले से ज़्यादा मुतकब्बिर और फख्र करने वाला नहीं हो जाना चाहिए, बल्कि
मजीद इताअत करते हुए अपने आप को और इंकिसारी के साथ, आजजी के साथ अल्लाह के हजूर पेश करना चाहिए। शेखी मारना, फख्र करना, अपने माल दौलत पे इतराना, ये अल्लाह को कतअन नापसंद है। हाँ, अगर बंदा अल्लाह का शुक्र अदा करता है नेमत के मिलने पर, तो शुक्रिया की खुशी अदा करना अल्लाह की बारगाह में, ये भी अल्लाह की इबादत में शुमार होता है। जैसा कि पिछले तफसीर में आपने पढ़ा 11वें पारे में कि कुल बिफ़द्लिल्लाहि व बिरहमतिही व बिज़ालिका फलयफ़रहू, कि जब भी तुम्हें अल्लाह का फजल और रहमत मिले तो तुम्हें उस रहमत और फजल की खुशी मनानी चाहिए। यह खुशी मनाना अल्लाह की इबादत में शुमार होगा। अब दोनों ही खुशियां हैं, ये जो अकड़ने वाला, तकबर करने वाला, ये भी तो खुशी मना रहा है, ये भी पैसा खर्च करके अपनी चुंदराहटों का इजहार कर रहा है, और जो बंदा शुक्र कर रहा है वो भी पैसा खर्च कर रहा है, तो फिर फर्क दोनों में क्या है? फर्क ये है कि जो बंदा फख्र की खुशी करता है ना, उसकी नज़र अपनी जात पे होती है, वो लोगों को अपने पैसे और अपनी जात और अपने महलों की नमाज कराना चाहता है, और जो बंदा अल्लाह के शुक्रिये में, अल्लाह के शुक्रिये में उसकी नेमत पे खुशी मनाता है, उसकी तवज्जो अपनी जात पे नहीं बल्कि रब्बे करीम की जात पे होती है। तो जो फख्र की खुशी है वो बंदे को गाफिल करती है, और जो शुक्रिया की खुशी है वो बंदे के अंदर अल्लाह की इताअत का जज्बा पैदा करती है। तो मोमिन की शान क्या है? अभी मैंने अर्ज किया कि नेमत मिले तो शुक्र करे, नेमत जाए तो सब्र करे, और अल्लाह ताला की इताअत और फरमाबरदारी किसी हाल में भी ना छोड़े। ये एक मोमिन की शान है, और अल्लाह और उसके रसूल ने हमें यही तालीम दी। जो लोग अल्लाह की तरफ से आने वाली मुसीबत पे सब्र करते हैं और अल्लाह की रजा के लिए अपने आप को राजी रखते हैं, उनके ऊपर अल्लाह पाक कितनी नेमतें नाजिल करता है और कितने इनाम देता है, जरा उसे सुनिए। हजरत अबू सईद खुदरी रिवायत करते हैं नबी अलैहिस्सलाम से कि जो बंदा सब्र करना चाहे, जुमला सुनिए जरा, मैंने क्या बोला? जो बंदा सब्र करना चाहे अल्लाह उसे सब्र की तौफीक अदा करेगा। जिस वक्त हमारे ऊपर या हमारे इर्द गिर्द हमारे साथियों में किसी पर मुसीबत आती है और वो वावेला मचाता है, हम उसे सब्र की तलकीन करते हैं, आगे से कैसे कैसे जुमले सुनने को मिलते हैं, याद है ना? हमारे अपने कौन कौन से जुमले सुनाते हैं और वो कहते हैं कि भाई सब्र करना कितना मुश्किल है, आपे ओली ओली सब्र आ जाए। वो जरा ओली ओली वाला सब्र है ना, उसका कोई अजर नहीं है। अजर उस सब्र पे है जो तकलीफ आने के पहले मरहले में, तकलीफ आने के साथ ही जब बंदा सब्र पे कायम रहता है, वो सब्र आपको उस मकाम पे ले जाता है। अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, फिर अल्लाह खुद आपके साथ हो जाता है, और फिर अल्लाह उस सब्र का अजर जन्नत की सूरत में आपको अता करता है। लेकिन जब आपकी ताकत जवाब दे जाए और उम्मीदें ख़त्म हो जाएं, आप यकीन आ जाए कि जो होना था हो गया, जो जाना था चला गया, अब रो धो के आसमान सर पे उठा के अल्लाह को ताने दे के, इल्ज़ाम दे के, गिले करके अब जाके आप सब्र की तरफ आएंगे, तो उसको सब्र नहीं कहते, वो मजबूरी है। अच्छा, अब अगर हम ये कहें कि सब्र कैसे आ सकता है, हमारे लोगों का ये प्रॉब्लम भी होता है कि सब्र कैसे आ सकता है, तो यार सुनिए अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया। फरमाया कि जब तुम मुसीबत के आने पर चाहोगे कि मैं सब्र करूं, चाहोगे कि मैं ना शुक्रों में और बेसब्रों में शामिल ना हूं, तो तुम जब ये अपने दिल में तमन्ना करोगे, अल्लाह उसी वक्त तुम्हें सब्र की दौलत अता करेगा। और जो अताएं अल्लाह करता है बंदे पर, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया उन सारी अताओं में कोई अता सब्र से बढ़कर नहीं है, सारी अताओं से बड़ी अता अल्लाह की तरफ से सब्र का मिलना है।
और वो कैसे मिलेगा? जिस वक्त हमारे ऊपर मुसीबत आए, हमारा नुकसान हो जाए, हमारी बीमारी आ जाए, हमारा कोई अजीज बिछड़ जाए, हमें सदमों पे सदमे आए, तो हम अल्लाह से अर्ज करें, या अल्लाह मुझे बेसब्रों में ना करना, मुझे सब्र देना। और सच्चे दिल से आप अल्लाह से मांगें कि या अल्लाह मुझे सब्र देना, मुझे सब्र करने वालों में रखना। आप देखें कि अल्लाह आपको कितना सब्र अता करे। फिर सिर्फ सब्र ही नहीं, फिर सब्र से अगली मंजिल ये होगी कि अल्लाह आपको अपनी रजा भी अता कर देगा, और आप हर हाल में फिर अल्लाह की रजा में राजी रहने वालों में बन जाएंगे। और फिर आगे हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ही दूसरी रवायत भी है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मुसलमान को पहुंचने वाला कोई दुख, कोई तकलीफ, कोई गम, कोई मलाल, कोई अजियत और कोई दर्द ऐसा नहीं, हाँ इतना मामूली सा दर्द और तकलीफ हो कि चलते हुए उसके पैर में कांटा चुभ जाए। कितनी मामूली सी तकलीफ है? आप फरमा रहे हैं कि अगर इतनी मामूली सी तकलीफ भी तुम्हें पहुंची हो तो इसकी वजह से भी अल्लाह तुम्हारा कोई ना कोई गुनाह माफ करेगा। अब आप इस बात को समझने की कोशिश कीजिए कि हमें तकलीफें आती क्यों हैं। एक तरफ हमारे हालात होते हैं कि हम गुनाह करना छोड़ते ही नहीं, दूसरी तरफ अल्लाह का मामला है कि अल्लाह रहमत उतारना छोड़ता ही नहीं। दोनों तरफ अपना अपना काम जारी है, हम गुनाह करना नहीं छोड़ते, रब अता करना नहीं छोड़ता। अब दोनों को कंपेयर कैसे करना है और मुताबकत दोनों के अंदर कैसे पैदा करनी है? इधर हमारे गुनाह नहीं छूटते, अल्लाह की रहमत का मामला खत्म नहीं होता, तो फिर हम उस हसूल के काबिल कैसे बनेंगे? उसके काबिल बनाने की ये सूरत बीच में अल्लाह पैदा करता है कि हमारे ऊपर तकलीफें डालता है, बीमारी बेचता है, दुख बेचता है, सदमा बेचता है, मुख्तलिफ नुकसानात के जरिए हमारे दिल दुखते हैं। وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, अल्लाह तुम्हें इन सारी चीजों से आजमाएगा, और एंड में जाके क्या फरमाया, वबशिर الصابرين, इन सारी चीजों पे खुशखबरी सुना दो सब्र करने वालों को। अब जब अल्लाह इन चीजों से आजमाता है, हम सब्र करते हैं, अल्लाह उसके बदले हमारे गुनाह माफ करता है, हमने अपनी तरफ से कोई काम गुनाह बख्शवाने वाला नहीं किया, फिर अल्लाह ने ही खुद उसकी सूरत बनाई, कहा कि ऐ बंदे ये तेरे बस का काम नहीं, ये भी तेरा काम मैं ही करता हूँ। फिर अल्लाह हमारे ऊपर मुख्तलिफ आजमाइशें डालता है, तकलीफें डालता है, कभी माल की कमी, कभी जान का नुकसान, कभी औलाद की कमी, कभी रिस्क की कमी, कभी कोई तकलीफ, कभी कोई तकलीफ, और उसके बदले में वो हमारे गुनाह बख्शेगा। यानी आप देखें, हमारे चलते हुए पैर में कांटा चुभ गया, हल्की सी सी की आवाज पैदा हुई, मामूली सा दर्द हुआ, उस पर भी अल्लाह ने आपका गुनाह बख्श दिया। एक रवायत में तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने यूं भी बयान फरमाया कि अगर तुमने अपनी जेब के अंदर एक चीज रखी हो ना, जेब कितनी सी होती है, आपकी पॉकेट जो है, आपकी कमीज की जेब है, आपके पर्स की जेब है, आपने उसके अंदर कोई चीज रखी और आप वो निकालने लगे तो वो चीज आपको नहीं मिल रही, जेब में से आगे पीछे कितनी दूर जाएगी, वही किसी चीज के ऊपर नीचे होगी ना, आपको एकदम से परेशानी लाहक होगी, मेरी चीज किधर गई है ना। आपको जब ये इतनी सी परेशानी लाहक होती है कि मेरी चीज नहीं मिल रही, हालांकि वो जेब में ही किसी कोने में पड़ी है, अगले वक्त में मिल जाएगी, लेकिन वो जो एक धचका आपको लगा, उस धचके पर भी रब आपका गुनाह बख्श। अब ये नहीं करना कि जाके खुद ही चीजें जेबों में गुम कर दें, गुनाह बख्शवाने का आसान तरीका मिल गया, लेकिन खुदा की कसम अल्लाह तो इतना करीम है कि हम ये भी जब हीले करेंगे तो रब इस पर भी
खुशी होगा अपने बंदे के इस सदा पे, और वो बख्शेगा ही। वो इतना प्यार करता है अपने बंदे के साथ। तो फिर कैसे हम उसके आजमाइशों पे सब्र ना करें, और अगर अब भी ना करें तो हमसे बड़ा नाशुकरा कौन होगा। एक तो ये है कि जिस वक्त इंसान को नेमत मिलती है अल्लाह उसका शुक्र अदा करता है, तो इसके बदले में अल्लाह पाक बंदे का अजाब दूर कर देता है। दूसरा ये है कि जब बंदा नेमत मिलने पर शुक्र अदा करता है तो अल्लाह ताला पहले से ज्यादा उसको नेमतें अता फरमाता है। ये दोनों अल्लाह के वादे हैं, और अल्लाह का कोई वादा कभी झूठा नहीं। और अगली आयत में फरमाया गया कि तो क्या तुम्हारी तरफ जो वही भेजी जाती है तुम उसमें से कुछ छोड़ दोगे। इसकी तफसीर में उलमा ने लिखा है कि अल्लाह ताला जानता है कि उसके हबीब रिसालत की अदायगी में अल्लाह का पैगाम पहुंचाने में कभी कमी नहीं करने वाले, और अल्लाह ताला ने खुद अपने महबूब को मासूम पैदा किया है, वो कोई गलती कोई गुनाह नहीं करेंगे। तो फिर भी इसके बावजूद अल्लाह ने अपने महबूब को ये ताकीद क्यों फरमाई तबलीग रिसालत की। और इस ताकीद में असल में अल्लाह ने अपने महबूब की दिल जमाई के लिए, तस्कीन खातर के लिए ये इरशाद फरमाया, और इसलिए भी कि इधर तो मेरे महबूब की दिल जोई हो और दूसरी तरफ काफिर मायूस हो जाएं कि ना ये दीन ख़त्म होने वाला है, ना ये दीन कमज़ोर होने वाला है, और ना ही अल्लाह के नबी कभी तबलीग का अमल छोड़ने वाले। शान नज़ूल इसका ये है कि अब्दुल्ला बिन उमैया मखज़ूमी ने नबी अलैहिस्सलाम से कहा था कि अगर आप सच्चे रसूल हैं और आपका रब भी सच्चा और हर चीज़ पे कादिर है, फिर उसने आप पे कोई बड़ा ख़जाना क्यों नहीं उतारा, और आपके साथ कोई फरिश्ता बॉडीगार्ड बना के क्यों नहीं भेजा जो सबको आपकी रिसालत की गवाही सुनाता। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसके इस जवाब में इस आयत करीमा को नाज़िल फरमाया, और अल्लाह फरमा रहा है कि या फिर ये लोग यूं कहते हैं कि आपने इस कुरान को घड़ लिया, वही पीछे वाली बात जो पीछे भी हम पढ़ चुके। अब यहाँ पे ये सुनिए कि ये पहली मरतबा अल्लाह पाक ने उनके इस इल्ज़ाम का जवाब क्या दिया था। अल्लाह ने फरमाया क्या हबीब, आप ही ने फरमाई फातु बेअशरी सुअरी मिसलिही मुफ्तरायात, क्या मुशरिको अगर मैंने ये कुरान घड़ा है तो चलो मैंने तो बहुत बड़ा कुरान घड़ा है ना, तो तुम इस जैसी 10 छोटी छोटी बेशक सूरतें ले आओ, तुम भी घड़ के ले आओ और इस जैसी ले आओ, और ये तैयार करने के लिए पूरी दुनिया में तुम्हें ओपन चैलेंज है कि जिस जिस को चाहो अपनी मदद के लिए बुला लो और सारे इकट्ठे होकर 10 सूरतें तैयार कर लो अगर तुम सच्चे हो, अगर तुम सच्चे हो। ये पहला चैलेंज था। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने खुद ये भी फरमाया कि अगर तमाम आदमी और तमाम जिन इकट्ठे हो जाए इस बात पर कि कुरान की मिसल ले आए तो ये नहीं ला सकेंगे, अगरचे इनमें से एक दूसरे के सारे मददगार इकट्ठे हो जाए फिर भी ये नहीं ला सकेंगे। तो दूसरी जगह पे ये 10 सूरतों का चैलेंज दिया, तीसरी जगह पे फिर इसको कम करके एक सूरत लाने का चैलेंज दिया, चौथी जगह पे सूरत को भी कम करके कहा कि वो भी नहीं कर सके वो भी नहीं कर सके तो चलो एक आयत ही ले आओ, एक आयत ही ले आओ। ये पहले पारे में ये आगे चल के ये इरशाद फरमाया सूरत तूर में के एक बात एक आयत कुछ भी ले आओ, एक कलिमे ही बना के ले आओ, मगर ना वो कर सके ना क्यामत तक कर सके। आगे फरमाया कि ऐ मुसलमानों अगर ये तुम लोगों की बात का जवाब ना दे सके, यानी काफिर इस चैलेंज का जवाब ना दे, ना तो 10 सूरतें लाए ना एक लाए ना एक कलिमा लाए कुछ भी ना लाए,
और ना ही ये कर सक ला सकेंगे, तो फिर तुम समझ लो कि ये कुरान अल्लाह ताला के ही इल्म से उतारा गया है। अगर ये कलाम अल्लाह का ना होता तो ये तो बड़े बड़े शुआरा हैं, बड़े बड़े फसीह व बलीग लोग हैं, ये तो बड़े बड़े कलाम के माहिर हैं, इनको बड़ा मलका हासिल है। अगर किसी बंदे का कलाम होता तो इससे बेहतर कलाम भी ये लाने पे कादिर थे। अगर ये नहीं ला सके तो ये बयान दलील है इस बात की कि ये अल्लाह का कलाम है और अल्लाह के कलाम के बराबर कोई और ला नहीं सकता। जो कोई दुनिया की जिंदगी और इसकी जीनत चाहता है, मतलब क्या है कि जो बंदा अपने नेक अमाल से दुनिया की जिंदगी और उसकी जीनत चाहता है और अपने नेक अमाल करके आखिरत पर नजर नहीं रखता, तो हम उन्हें उनके अमाल का पूरा बदला देंगे। जो अमाल उन्होंने दुनिया तलब करने के लिए किया और वो बदला क्या होगा, दुनिया में उनको सेहत दे देंगे, दौलत देंगे, रिस्क देंगे, औलाद देंगे, गाड़ियां बंगले सब कुछ देंगे और दुनिया में ही उनका बदला पूरा हो जाएगा। ये बड़ा सेंसिटिव मौजू आ रहा है। बड़े बड़े अमल करने वाले, बड़े बड़े इल्म वाले सैलाब की तरह बह जाएंगे, कुछ बाकी नहीं बचेगा। यहां सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमारे लिए क्या होगी, हमारी नीयत। अब जरा सुनिए, और फरमाया कि जो लोग दुनिया तलब करने के लिए नेक काम करते हैं ना, इसके अंदर वो बात भी आ जाती है जो मैंने पिछले दिनों भी अर्ज की। हम नमाजें पढ़ते हैं कि हमारी दुआ कबूल हो जाए, हम वजीफा पढ़ते हैं कि हमारा बच्चा यूरोप चला जाए, वीजा लग जाए, तनख्वाह मिल जाए, हमारी जमीन रुकी हुई है वो मिल जाए, हमारे पैसे रुके हुए हैं वो मिल जाए, हम नेक काम करें। या फिर हम नमाजें पढ़ें, हाथ में तस्बीह रखें, नेक बन के फिरें, लोग हमें नेक कहें, तो ठीक है, अल्लाह ने कहलवा लिया लोगों से आपको नेक, अल्लाह ने सर्टिफिकेट दे दिए आपको नेकी के, परहेजगारी के, तकवे के, लोगों ने आपकी तारीफें कर ली, आपको दौलत मिल गई, आपका बच्चा यूरोप पहुंच गया, उस वो लीगल भी हो गया, उसको पासपोर्ट भी मिल गया, नेशनैलिटी मिल गई, सब कुछ हो गया, आपने सारा कुछ नेक बनने का ये तरीका जो इख्तियार किया था इसलिए किया था, वो सब कुछ हो गया, तो फिर आप भी अब मुतमिन हो गया आहिस्ता आहिस्ता, अब नमाजों का टाइम मिलना भी थोड़ा हो गया, कुरान पढ़ना भी आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा हो गया। एक तो सूरत ये है, दूसरी सूरत ये है कि बंदा इल्म इसलिए हासिल करे, वो देखे लोगों को कि आलिमों की तो बड़ी इज्जत है, हाफिजों की तो बड़ी इज्जत है, तो मैं भी दीन इसलिए हासिल करूँ कि चलो आराम से ज़िंदगी मिले गुजरेगी और नेकी का सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। बाज़ लोग इसलिए दीन हासिल करेंगे, बाज़ लोग हाफिज इसलिए बनेंगे कि भाई हमें लोग बड़ा नेक और बड़ा आला दर्जे का कारी समझेंगे, बाज़ लोग लड़ने तलवार लेके और क्लाशनकोफ लेके इसलिए निकलेंगे लोगों के अंदर मेरी जुर्रत और बहादुरी की धाक बैठ जाएगी। ये सब हमारे अंदर होता है। कहाँ होता है? लोग तो हमारे ज़ाहरी अमल को देख रहे होते हैं ना, ये सब हमारे अंदर होता है। आइए ज़रा चलते हैं अल्लाह की बारगाह में कि हमारे साथ क्या होने वाला, हमारे ये किरदार हमें किस अंदाज से आगे चल के मिलने वाले हैं। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस जो इस सिमन में पेश की गई इस आयत के ज़ैल में, हज़रत शुफ़ैया इस्बही रदी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अबू हुरैरा के पास आए और कहने लगे कि मैं आपको फला फला वास्ता देता हूँ, मुझे कोई ऐसी हदीस सुनाए जिसको आपने खुद नबी अलैहिस्सलाम से सुना हो, समझा भी हो अच्छी तरह और जान भी लिया हो। हज़रत अबू हुरैरा ने कहा कि अच्छा मैं तुम्हें एक हदीस सुनाता हूँ, अब ज़रा आप पूरी तरह बादब हो जाइए इसको सुनने के लिए। मैंने दिन में हर रोज़ हर हर आयत के ज़िमन में ना जाने कितनी हदीसें पढ़ी, मुझे भी पढ़ने से कुछ नहीं हुआ, आपने सुनी आपको भी कुछ नहीं हुआ। हमारे
खून इतने सफेद हो चुके हैं, हमारे दिल इतने सख्त हो चुके हैं, हम हजूर का नाम लेते हैं हमें कुछ नहीं होता, हम हदीस का जिक्र करते हैं हमें कुछ नहीं होता। कुर्बान जाए उन मुकद्दस जमात के लोगों पर कि वो जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पर्दा फरमाने के बाद आपका तसव्वुर ही करते, आपका नाम ही लेने लगते तो आंसू की झड़ियाँ लग जाती, वो लम्हे याद आ जाते, वो सीन याद आ जाता जब नबी के कदमों में बैठ के नबी के वहय यूहा के लबों को हिलते देखकर, जब वो अल्लाह का कलाम सुना करते और उसको समझा करते, तो जब वो लम्हे उनको याद आते तो उनके जिस्म, उनकी आवाज़ें, उनके जज्बात कुछ भी कंट्रोल ना रहते और वो किस अंदाज में अपने महबूब का जिक्र किया करते, आप जरा सुनिए। कहते हैं कि हज़रत अबू हुरैरा ने कहा कि मैं आपको सुनाता हूँ, मैंने एक हदीस आपसे सुनी थी, मैंने उसको समझा भी था, बस इतना लफ्ज कहा। क्या कहा? कि मैंने अपने नबी से वो हदीस सुनी और मैंने समझी। उनके तस्वुर में क्या आया होगा, क्या महसूस किया होगा? जब मैंने सुना था तो मेरे आका मेरे सामने बैठे थे, जब मैं सुन रहा था तो मेरे आका एक उस्ताद की तरह मुझे समझा रहे थे और मैंने उसे अच्छी तरह से समझ भी लिया, बस इतने अल्फाज कहे। तो हजरत सुफैया इस वही कहते हैं कि हजरत अबू हुरैरा ने सिसकियां लेके रोना शुरू कर दिया, महबूब की याद आई, अभी बात शुरू नहीं की, बस अभी नक्शा खींचने लगे तो सिसकियां लेके रोने लग गए और इस तरह सिसकियां लेके रोए, हदीस तो अभी शुरू नहीं की मगर आप बेहोश हो गए। कहते हैं मैंने थोड़ी देर उनके होश आने का इंतजार किया, फिर जब उनको कुछ होश आया, अफाका हुआ, तो कहने लगे मैं तुमसे एक हदीस बयान करता हूं जिसे मैंने नबी अलैहिस्सलाम से उस वक्त सुना था जिस वक्त मेरे और महबूब खुदा के सिवा और कोई तीसरा बंदा नहीं था, बस इतना जुमला कहा तो आप फिर सिसकियां भर के रोने लगे, फिर बेहोश हो गए। कहते हैं मैंने फिर इंतजार किया, वो कुछ देर के बाद होश में आए, उन्होंने अपना मुंह साफ किया, फिर कहते हैं मैं तुमसे एक हदीस बयान करता हूँ जिसे मैंने नबी अलैहिस्सलाम से उस मकाम पे सुना जब मेरे और मुस्तफ़ा करीम के सिवा कोई तीसरा नहीं था, बस फिर इतना जुमला कहा, फिर रोने लग गए और फिर बेहोश हो गए। कहते मैं काफी देर तक उनको सहारा देता रहा, फिर जब उन्हें होश आया उन्होंने अपने आप को कुछ संभाला, फिर वो अपने मुंह के बल जमीन की तरह झुक गए। मैंने बड़ी देर तक उनको सहारा दिए रखा, उन्होंने अपनी सारी ताकत जमा की, होश में आए, कहने लगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे इरशाद फरमाया जब क़यामत का दिन होगा अल्लाह ताला बंदों की तरफ मुतवज्जे होगा ताकि उनके दरमियान फैसला फरमाए, उस वक्त आलम ये होगा तमाम नबियों की उम्मतें घुटनों के बल इस आजजी और इंकिसारी से मैदान माशर में बैठी होंगी। यहाँ ये सुनते हुए याद रखिएगा कि मैंने सूरत हूद कल शुरू करवाते हुए बताया था कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक को नबी अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब दिया, कि सूरत हूद और चंद सूरतों की तिलावत ने मुझे बूढ़ा कर दिया, ये गम थे मेरे आका को, ये गम की बातें थी और ये खौफ की बातें थी जो क़यामत से मुतल्लक और अल्लाह के हिसाबों किताब के मुतल्लक थी। ये नबियों के सरदार हैं, मासूमों के सरदार हैं, सारी उम्मतों के नबी हैं,
और आप जब उसका जिक्र कर रहे हैं तो आपका ये आलम है और आपके वो गुलाम सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब आपसे समात कर रहे हैं और उस सुनी हुई बात को आगे सुनाने के लिए तैयार नहीं हो पा रहे, उनका जिस्म और दिमाग और दिल साथ नहीं दे रहा कि वो अपने महबूब से सुनी हुई इस बात को बयान कर सके। कहते हैं कि जिस वक्त सारी उम्मतें बैठी होंगी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत सबसे पहले तीन आदमियों को बुलाएगा और उन तीन में से सबसे पहले जो आएगा वो बंदा वो होगा जिसने कुरान याद किया होगा। अभी हम तो कुरान पढ़ने की बात नहीं समझते, ये वो बंदा आ रहा है जिसने कुरान याद किया होगा, हाफिज़े कुरान होगा, खुशुलहान होगा और बेहतरीन कुरान पढ़ने वाला होगा, लेकिन आगे सुनिए कि अंजाम क्या होगा। आज वो लोग डरे जो बगैर सोचे समझे सिर्फ ये समझते हैं कि आयतों को रट्टा लगा लेने का नाम हिफ्ज करना है और बस जाके तरावी में इस तरह पढ़ के सुना देने का नाम हाफिज है कि ना अपने आप को समझ आए ना पिछले सुनने वाले को समझ आए। अब सुनिए अल्लाह के हबीब ने क्या फरमाया कि वो बंदा जिसने कुरान याद किया होगा सबसे पहले वो आएगा, दूसरे नंबर पे वो बंदा होगा जिसको अल्लाह की राह में कत्ल किया गया होगा, जो अल्लाह की राह में जिहाद करने निकला था और कत्ल हो गया था। तीसरा बंदा वो आएगा जो बहुत मालदार होगा। इन तीन बंदों से कयामत का हिसाब शुरू होगा। आपने फरमाया कि सबसे पहले अल्लाह पाक उस कारी से उस हाफिज से फरमाएगा कि क्या मैंने तुम्हें वो कलाम नहीं सिखाया जो मैंने अपने हबीब पर नाजिल किया था। वो अर्ज करेगा हाँ अल्लाह तूने मुझे वो कलाम सिखाया। अल्लाह पूछेगा कि क्या तूने अपने इल्म के मुताबिक उस पर अमल किया। वो अर्ज करेगा कि मैंने रात दिन उस कुरान की तिलावत की, मैंने रात दिन उस कलाम की तिलावत की। आगे सुनिए अल्लाह फरमाएगा तूने झूठ कहा और फरिश्ते भी बोलेंगे कि हाँ तूने झूठ कहा तू झूठा है। अल्लाह फरमाएगा तू तिलावत करता था कुरान की लेकिन कुरान की तिलावत करते हुए तू ये चाहता था कि तुझे कारी कहा जाए तो लोगों ने तुझे कारी कह दिया, तू यहां से चला जा, आज के दिन हमारे पास तेरे लिए कोई शय नहीं है। फरिश्ते उसको जाके दोजख में डाल दे। सारी जिंदगी कुरान पढ़ता रहा लेकिन उसके अंदर ना अल्लाह का कुर्ब चाहने की तमन्ना थी ना हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से वो कुरान पढ़ता था, वो सिर्फ इसलिए कि मुझे लोग आलिम और मुझे कारी और मुझे हाफिज कहे, उसे शोहरत की तलब थी। अल्लाह ने दुनिया में उसको शोहरत दे दी मगर अब आखरत में उसके लिए कोई हिस्सा नहीं है। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत दौलतमंद को बुलाएगा। अल्लाह पूछेगा क्या मैंने तुझे माल में इतनी वसत नहीं दी कि तुझे किसी का मोहताज नहीं रखा। वो अर्ज करेगा हाँ या रब। अल्लाह फरमाएगा कि मेरी दी हुई दौलत से तूने क्या अमल किया। वो अर्ज करेगा मैंने इसके ज़रिए करीबी रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी की, मैंने खैरात की, मैंने लोगों को माल और दौलत दिया। अल्लाह फरमाएगा कि तू झूठा है और फरिश्ते भी कहेंगे कि तू झूठा है। अल्लाह फरमाएगा तू सिला रहमी और खैरात से ये चाहता था कि तुझे लोग कहें कि फला बंदा बड़ा सखी है, फला लोगों पे बड़ा खर्च करता है, तो मैंने दुनिया में तुझे ये कहलवा दिया।
लोग तुझे सखी के नाम से पुकारते थे, समझते थे और तेरी बड़ी लोगों के अंदर तारीफें होती थी। अब तू यहां से चला जा, मेरे पास तेरे लिए आज कोई शय नहीं है। फरिश्ते उसको भी घसीटेंगे और जाकर दोजख में फेंक देंगे। समयत मोहतशम, हमने पहले तो कभी नेक काम करने की कोशिश नहीं की, लेकिन अगर कभी नेक काम करें भी तो हम कितनी तशहीर करते हैं और कितनी तारीफ चाहते हैं लोगों से कि हर बंदा हमारी तारीफ करे कि हम नेकी करते हैं, हर बंदा हमारी तारीफ करे कि हम उसकी राह में खर्च करते हैं, हम अपनी ज़कात भी दें तो हम लोगों को बता बता के देते हैं कि हम ज़कात दे रहे हैं। ये तो हमारे ऊपर कर्ज होता है, ये तो हमारे ऊपर फ़र्ज होता है। उसके ना देने से तो हमारा माल हराम रहता है, नापाक रहता है, और वो पाक ही तब होता है जब हम उसकी ज़कात देते हैं। हम उसके लिए भी ऐलान कराते हैं, तशहीर करवाते हैं, लोगों से तारीफ करवाना चाहते हैं, और जिस किसी को कभी मदद कर दे अपने पुराने कपड़ों से भी तो हम चाहते हैं कि वो बंदा हमेशा हमें सजदा करके गुजरे, झुक के हमें सलाम करे, वो हमारे सामने अकड़ के भी न चले। मोहतरम सोचिए हमारा क्या बनेगा, हमारे पल्ले तो अमल भी नहीं है। वहां तो वो लोग मर रहे हैं जिनके पास अमल थे लेकिन उनके अंदर इखलास नहीं था, उनकी नेक नीयत ही नहीं थी, वहां वो भी गारत हो गए, तो हमारे तो पल्ले ही कुछ नहीं है। हमारा वहां जाके हाल क्या होगा, हमें कौन सी चीज़ बख्शवाएगी, और किस चीज़ से आज हम न डर हैं, और किस चीज़ से हम बेखौफ हैं, और किस चीज़ की वजह से हम जन्नत अपने नाम अलाट करवाए बैठे। काश के हमें कभी 24 घंटों में कोई एक लम्हा ही रोज़ का ऐसे नसीब हो जाए कि हमें ये पता चल जाए कि अल्लाह का मिजाज क्या है, दीन का मिजाज क्या है, कुरान हमसे क्या तलब करता है, हमारे आमाल का मायार क्या होना चाहिए। हम ये सीखना शुरू कर दें तो शायद मौत से पहले हमें अपने अमल में इखलास नसीब हो जाए। अल्लाहु अकबर। फिर तीसरे नंबर पे अल्लाह पाक शहीद को बुलवाएगा। अब देखें, शहीद ने तो अपनी जान कटवाई है, अपना जिस्म छलनी करवाया है, उसने तो अपने आप को कुर्बान किया ना, लोगों ने ये देखा कि वो शहीद हो गया। अब उसको बुलाया गया, अल्लाह वही सवाल करेगा, अल्लाह पूछेगा तू क्यों कत्ल हुआ, क्यों कत्ल हुआ तू? वो अर्ज करेगा कि तूने मुझे अपने रास्ते में जिहाद का हुक्म दिया था तो मैंने तेरी राह में लड़ाई की, जिहाद किया, मैं शहीद हो गया। अल्लाह फरमाएगा तू झूठा है। फरिश्ते भी कहेंगे कि तू झूठा है। अल्लाह फरमाएगा कि जब तू जिहाद के लिए गया था तो तेरी नीयत ये थी कि लोग मेरी बहादुरी के चर्चे करें, मुझे तमगाए जुरत मिले, लोग मेरी मिसालें दे, तो बस मैंने तेरी तारीफें दुनिया में करवा दी, तुझे तेरी नीयत का बदला मिल गया, तू चला जा, आज तेरे लिए मेरे पास कोई शय नहीं। जान भी गई, सब कुछ ख़त्म हो गया, ज़िंदगी भी गई और आखिरत में भी कुछ न मिला। किस लिए कुछ न मिला? कि वो नियत नहीं थी जो अल्लाह को नियत दरकार थी। हमने अपनी नियतों के बारे में कभी चेक ही नहीं किया, हमने कभी सोचा ही नहीं कि हम जो काम कर रहे हैं किस नियत से कर रहे हैं। मैं तो आपको हर रोज़ ये बात भी सिखाती हूँ कि खुदारा जब घर से बाहर कदम रोज़ाना निकालें, गाड़ी में बैठने से पहले ये नियत करके बैठा करें कि हम सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत और उसका दीन सीखने जा रहे हैं। कोई और इरादा करके घर से ना निकले, कहीं ऐसा ना हो कि सारा सफर बेकार हो जाए। ये बड़े नाजुक मामलात है अल्लाह की बारगाह के। अल्लाह हमें जिस मकाम पे देखना चाहता है उसकी हदायत भी देता है, मगर हम कभी उसकी तरफ तवज्जो नहीं करते। तो अल्लाह फरमाएगा आज मेरे पास तेरे लिए कुछ नहीं, फरिश्तों इसे भी ले जाओ, इसे भी जाके दोजख में डाल दो। अब हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे जानों पर, अबू हुरैरा कहते हैं कि यह हदीस जब मेरे आका ने बयान की तो मैं आपके सामने दो जानों बैठा था, आपने अपना दस्ते मुबारक मेरे जानों पर मारा,
और फरमाया ऐ अबू हुरैरा, यही वो तीन बंदे होंगे जिनको सबसे पहले जहन्नम में डाल के इन्हीं तीनों के जरिए जहन्नम को भड़काया जाएगा। यही हदीस जब अमीर मुआविया के सामने बयान की गई, आपने ये सुनकर फरमाया कि अगर इन तीन बंदों का ये हशर होगा फिर बाकी लोगों का हाल क्या होगा, जिनके ऊपर तो टाइटल ही बड़े आला दर्जे के लगे हुए थे मगर अंदर नियत खालिस ना होने की वजह से उनका ये हशर होगा, तो फिर हमारे जैसों का क्या हाल होगा। मुशीराने मोहतरम, सोचिए आज हमारे पास खुला वक्त है, आज इन सारी चीजों की इस्लाह का हमारे पास वक्त है। खुदारा अगर हमारी सांस से निकल गई, ये वक्त हमारे हाथ से चला गया और हम कब्र के सफर की तरफ चल पड़े, फिर हमारे पास कुछ बाकी नहीं बचेगा। आज हमारे पास इतना वक्त है कि हम इन तमाम चीज़ों की इस्लाह कर सकते हैं। अल्लाह से सच्ची माफ़ी मांगकर अपनी नियतों को ठीक करके अल्लाह की मोहब्बत के सफ़र नए सिरे से शुरू कर सकते हैं। और बड़ी यकीन की बात है कि जब हमारी नीयतें सही हो जाएंगी तो ये सारा कुछ अल्लाह हमें सही करने के लिए तो सुना रहा है। ये क़यामत की बातें हैं, ये मैदान माशर की बातें हैं। क़यामत कायम होने के बाद ये सब कुछ होना है। अल्लाह ने आज हमें क्यों बताया, इसीलिए तो बताया कि बंदो ज़िंदगी में इसको सुन लो, अपनी इस्लाह कर लो, अपनी नीयतें ठीक करके अमल करके मेरे पास आओ तो मेरी जन्नतें तुम्हारा खैर मकदम करने के लिए तैयार हैं, तुम्हें वेलकम करने के लिए मेरी रहमत बेकरार है। ये सारी सूरत अल्लाह की रहमत की है जो आज सदियों पहले हमें बताकर तैयार कर रहा है कि कहीं तुम इस हाल में मेरे पास ना आना, कहीं ऐसा ना हो कि नेकियां कर करके मुशक्कत कर करके खाली दामन मेरे पास आ जाओ। तो सामियाते मोहतरम, ये अजीम शान कुरान है, ये इसका फैज है। आज अगर हमें इससे ये नसीब हो गया तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम उस मकाम तक पहुंचने से बच जाएंगे और अल्लाह की बारगाह में इखलास लेकर थोड़ा सा अमल भी लेके चलेंगे तो अल्लाह खुश हो जाएगा। अल्लाह करीम करम की बारिश नाजिल फरमा दे। फरमाया कि ऐसे लोग हैं जिनके लिए आखिरत में आग है आग, और जो उन्होंने किया होगा वो सब बातिल हो जाएगा, गारत हो जाएगा, और इस वजह से होगा जो कुछ वो दुनिया में करते थे, यानी मुशरिक काफिर मुनाफिक और कोई भी फासिक को फाजिर जो उस रास्ते पे चल पड़ेगा उनका अंजाम ये होगा। अल्लाह पूछ रहा है क्या एक बंदा जो अपने रब की तरफ से रोशन दलील पे हो, उसके पास किताब की तिलावत करने वाला या उसके पास गवाह भी आया हो, और उससे पहले मूसा पर उतरने वाली किताब तो रैत इमाम और रहमत के तौर पर भी मौजूद हो और ये लोग उस पर ईमान रखते हो, एक तो गुल एक तो ये मिसाल है। दूसरी मिसाल वो है कि जो सारे ग्रहों में जो इसका मुनकिर हो तो आग उसका वादा है, ऐ सुनने वाले तुझे कुछ इसमें शक नहीं होना चाहिए, बेशक हक वो है जो तेरे रब के पास से आए। तो तुझे देखना चाहिए कि मुझे किस जमात के पीछे चलना है, कौन सी जमात हक पे है, जो अल्लाह की तरफ से दलील के साथ बात करती है या जो कुफर के पैरोकारों के पीछे चलती है। तो तुझे आज फैसला करना है कि किसके पीछे चलना है और कौन सा रास्ता इख्तियार करके कामयाब होना। ये किन लोगों का अब जिक्र हुआ है, अब उन लोगों का जिक्र है जो अपने अमाल के बदले में जिंदगी और जिंदगी की जेबो जीनत नहीं चाहते बल्कि इसके बदले में अल्लाह की रजा और अल्लाह की खुशनूदी चाहते हैं। जो दुनिया का बदला चाहते हैं उनका जिक्र आपने सुन लिया, और जो अल्लाह की खुशनूदी चाहेंगे और अल्लाह की रजा चाहेंगे अल्लाह करीम उनको जिन मकामात पे पहुँचाएगा उन मकामात का अहाता आज हमारी जुबान नहीं कर सकती। अल्लाह तो फरमाया जा रहा है कि ऐ सुनने वाले पढ़ने वाले तू इसके बारे में किसी किस्म के शक में मुब्तला मत हो। ये लोग सारी डिस इंफॉर्मेशन जो फैलाते हैं ये लोगों को शकों को शुभात में डालने के लिए, लोगों के अकायद खराब करने के लिए करते हैं। तो ऐ कुरान को पढ़ने वाले सुनने वाले तुझे
इन लोगों के पीछे चल के किसी शक में मुबतला नहीं होना चाहिए। और फिर इससे बड़ा कौन जालिम हो सकता है जो अल्लाह पे झूठ बांधे, जो अल्लाह पे झूठ बांधे उससे बड़ा भी कोई जालिम दुनिया में है? इन लोगों का हशर क्या होगा? उलाइका युरदूना अला रब्बिहिम, ये अपने रब के हजूर पेश किए जाएंगे और इन पे गवाही देने वाले कहेंगे कि यही वो लोग हैं जिन्होंने अपने रब पे झूठ बोला था। अल्लाह अकबर। इन आयात में और आगे आने वाली आयात में काफरों की मुजम्मत में अल्लाह तबारक व तआला ने तकरीबन 14 बातें बयान फरमाई जो इन्होंने मुख्तलिफ औकात में की, और इन सब का बदला इनको क्या मिलेगा, इनकी रुसवाई क्या होगी कि क़यामत के दिन कुफार और मुनाफिकीन की सबसे बड़ी रुसवाई होगी। क्योंकि उस दिन काफिरों और मुनाफिकों को तमाम दुनिया के सामने बुलाया जाएगा और ये सारी बातें जो भी आप सुन रहे हैं ये सारी दुनिया के सामने उनको कही जाएंगी। ये सबके सामने कहा जाएगा कि तुमने अल्लाह पे झूठ बांधा था। सबसे सबके सामने कहा जाएगा कि जालिमों पे अल्लाह की लानत है। सबके सामने उनके जो गवाह और उनके जो बुत होंगे उनकी तस्लील करेंगे, उनकी मुजम्मत करेंगे, उनको झुटलाएंगे। ये सारी दुनिया के सामने होगा। आप जरा गौर करें, इस एक हाल में जितने लोग बैठे हैं अगर एक बंदे की कोई जिल्लत वाली बात हो, बदनामी वाली बात हो, उसको यहाँ स्टेज पे खड़ा करके सवालों जवाब किए जाएं और सबके सामने उसकी बात को रख दिया जाए, क्या पल्ले रह जाता है? वो बंदा फिर किसी का सामना करने के काबिल रहता है? ये एक हाल के लोग हैं, हाल के लोग। वहाँ कौन होगा? आदम अलैहिस्सलाम से लेके क़यामत से पहले का आखिरी बंदा दुनिया में पैदा होने वाला भी सब वहाँ होंगे और उनके सामने इन लोगों की रुसवाई होगी। पर्दे डालने का वक्त एक वक्त तक होता है, मुतायन होता है। जब बंदा सारी हदें पार कर देता है फिर उसकी पर्दा दारी नहीं, फिर पर्दा दरी होती है, फिर उसके सारे पर्दे खोल दिए जाते हैं। अल्लाह अकबर। ये कौन लोग होंगे, ये किन लोगों का तरीका है, ये सब कुछ जो पीछे बयान हुआ, कौन लोग अल्लाह की राह में रुकावटें डालते हैं, कौन लोग इस्लाम में दीन में कजी तलाश करते हैं, ये वहम बिल आखिरती काफिरून, और कौन है जो आखिरत का इनकार करते हैं, ये सब यही लोग हैं जो कुफार हैं, जो मुशरिकीन हैं, जिनके तस्करे लगातार किए जा रहे हैं। ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं, ये सुन ले, अच्छी तरह समझ लें, लम यकून मुअजिज़ीन फिल अर्ध, ये जो कुछ भी कर लें, गुमराही के जिन मकामात तक चले जाएँ, ये कभी अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते, अल्लाह को थका नहीं सकते। अल्लाह के सिवा तब भी इनका कोई मददगार नहीं हो सकता, और इनके लिए अजाब को वो कितना बढ़ाएगा, दूने पर दूना करता जाएगा, दूने पे दूना करता जाएगा, फिर कोई इनको बचाने वाला नहीं होगा। अल्लाह, ये वो लोग हैं जिन्होंने खुद अपने आप को खसारे में डाला और फिर गुम हो गए। उनके वो सारे गुम बहतान, उनके सारे इल्ज़ाम, जो जो कुछ वो करते थे उनके कोई चीज़ वहाँ काम नहीं आई। लाजरम अन्नहुम फिल आखिरतिहुम अल-अख़सरून, ये लोग लाजमी तौर पर आखिरत में सबसे ज़्यादा नुकसान में होंगे, इसमें कोई शक वाली बात नहीं। पता क्या चला इस आयत से? ये पता चला कि इंसान को हमेशा दुनिया के मुकाबले में आखिरत की भलाई की फिक्र करनी चाहिए, ना कि आखिरत के मुकाबले में दुनिया की भलाई। हर मुसलमान को ये चाहिए कि वो अपनी दुनिया अच्छी बनाने में ना लगा रहे बल्कि अपनी आखिरत बनाने की फिक्र करे, अपनी आखिरत को अच्छा करने में लगे, और आज उसके लिए एहतमाम करेगा तो कल क़यामत में वो सुरखरू हो जाएगा, अल्लाह के महबूब की शफाअत भी नसीब होगी और अल्लाह का करम भी उसके शामिल हाल होगा। बेशक वो जो ईमान लाए और जिन्होंने अच्छे अमाल किए उनका अंजाम क्या होगा? वह अखबत इला रबीम, और अपने रब की तरफ झुके रजू किया, उनके लिए सनद ये है कि उलाइका असहाबुल जन्ना हुम फीहा खालिदून, वो जन्नत वाले हैं और हमेशा जन्नत में रहेंगे, कोई उन्हें वहां से निकालेगा।
आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत पूछ रहे हैं कि मिसाल दो फरीकों की, हाल दो फरीकों का ऐसा है जैसे एक अंधा और बहरा हो और दूसरा देखने वाला और सुनने वाला हो। ये काफिर और मोमिन की मिसाल दी जा रही है, तो बताओ कि ये दोनों बराबर हैं? ये बराबर नहीं है। तो अल्लाह पूछ रहे तो क्या तुम्हें नसीहत नहीं हासिल होती? जब इतनी सी बात तुम समझ गए हो कि ये दो गिरोह कभी बराबर नहीं हो सकते, तो काफिर और मोमिन बराबर कैसे हो सकते? अब यहां से आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये बातें बयान करने के बाद अगले रुकू में तरतीब से नूह अलैहिस्सलाम से लेकर आगे तक सात नबियों और सात कौमों के किस्से बयान किए हैं। ये किस्से हम पीछे भी सुन चुके हैं, अब इसके अंदर कोई डिटेल की बात नहीं है, बल्कि वो बातें हैं जो नबियों ने अपनी उम्मतों के साथ की, जिनमें से हम बहुत सी चीजें पीछे सुन चुके हैं। उनमें सबसे पहला जिक्र अल्लाह पाक यहाँ नूह अलैहिस्सलाम का फरमा रहा है कि हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा और उन्होंने कहा कि लोगों, मैं तुम्हें वाज़े तौर पे डर सुनाने के लिए आया हूँ, तुम अल्लाह के हुक्म को मानो और उसके अजाब से डरो और बातिल दीन को छोड़ दो। क्या तुम अल्लाह के सिवा, ये कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत मत करो, इसलिए कि मुझे डर है कि तुम्हें अल्लाह किसी दर्दनाक दिन के अजाब में मुबतला कर देगा। लिहाजा अल्लाह का पैगाम सुनकर तुम इन सारी बातों से तौबा कर लो। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया है कि नूह अलैहिस्सलाम भी 40 साल के जब हुए थे तो अल्लाह पाक ने उनको नबूवत का ऐलान करने का हुक्म दिया। अच्छा, आप जरा आगे सुनिए, 40 साल के बाद 950 साल, 950 साल वो अपनी कौम को दावत देते रहे, मगर कौम ने नहीं माना। फिर तूफान आया आपकी बद्दुआ से, और तूफान के बाद 60 साल तक नूह अलैहिस्सलाम दुनिया में जिंदा रहे। इस तरह आपकी उम्र 1050 साल हुई जिसमें उन्होंने लोगों को अल्लाह के दीन की दावत दी। इसके अलावा भी मुख्तलिफ कौल है, आपकी उम्र इससे ज्यादा भी बात जगहों पर लिखी गई। अब जब आपने दावत दी तो उनकी कौम के सरदारों ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि भाई हम तो आपको अपने जैसा एक आदमी समझते हैं और हमें नहीं मालूम कि आपकी किसी ने बात मानी हो, किसी ने इत्तिबा की हो, सिवाय कमीने लोगों के, माज अल्लाह, जो हमारी सरसरी नजर में कमीने लोग हैं, बस उन्हीं चंद लोगों ने आपकी बात मानी है, किसी इज्जत वाले ने आपकी कौन सी बात मानी और ना ही आपकी बात हम मानेंगे। हमें कोई फजीलत आपकी अपने ऊपर नजर नहीं आती जिसकी वजह से हम आपको नबी मान लें। माज अल्लाह, इतनी जुर्म थी कि उन लोगों ने क्या कहा कि हम तो आपको झूठा समझते हैं। नूह अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया कि ऐ मेरी कौम, भला ये बताओ कि अगर मैं अपने रब की तरफ से रोशन दलील पर भी हूं, उसने मुझे रहमत भी दी हो, तो तुम उससे अंधे रहोगे? क्या हम उसे तुम्हारे गले जबरदस्ती डाल दें और तुम उससे बेजार रहो? यानी मुझे तो अल्लाह पाक ने अपनी वाज़े दलील रिसालत नबूवत दे के भेजा है और तुम इसको नापसंद करते हो और इसका इनकार करते हो। तो सुनो, मुझे अल्लाह पाक ने जबरदस्ती कबूल करवाने के लिए नहीं भेजा कि मैं जबरदस्ती उसे कबूल करवाऊं, बल्कि मेरा काम है अल्लाह का पैगाम पहुंचाना, मैंने पहुंचा दिया। मैं ना तुमसे कोई माल मांगता हूं, ना मुझे कोई उजरत चाहिए कि मुझे उसका लालच होगा। मेरे इस सारे काम का अजर तो मेरे रब पर है, और जो लोग मेरे साथ ईमान ले आए हैं तुम्हारे कहने पर, मैं उन्हें अपने से दूर नहीं करूंगा, अगरचे वो गरीब है, मिस्कीन है, जैसे भी हैं वो ईमान वाले हैं। ये लोग यकीनन अपने रब से मिलने वाले हैं, लेकिन मैं तुम लोगों को बिल्कुल जाहिल कौम समझता हूं। उनका ये ख्याल था, यानी एक और तरीका था ना गुमराह करने का। उन्होंने कहा कि जो कमी कमीन
कमीने लोग जो है वो आपके पीछे लग गए हैं। अगर आप ये चाहते हैं ना कि हमारे जैसे सरदार आपकी बात माने, तो इन सारे कमियों को अपने पास से निकालें। कोई बंदा आपके साथ ना रहे तो हम ईमान लाएंगे। आपने फरमाया कि जो ईमान लाए हैं वो तो अल्लाह के यहाँ बड़ा मर्तबा पा चुके हैं, तो तुम्हारे कहने पर तो मैं कभी भी उन्हें अपने से दूर नहीं करूँगा। बल्कि तुम लोग जो ईमानदारों को घटिया समझते हो, बेवकूफ जाहिल कौम तुम हो। और ऐ मेरी कौम, अगर मैं तुम्हारी बात मान के उन लोगों को अपने से दूर कर भी दूँ तो मैं यम सुनू नहीं मिन अल्लाह, मुझे अल्लाह से कौन बचाएगा? मैं ऐसी बात क्यों करूँ कि तुम्हारे कहने पर लगूँ और ऐसा काम करूँ? मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के ख़जाने हैं, ना ही मैं ये कहता हूँ कि मैं गैब जानता हूँ, ना मैं तुम्हें ये कहता हूँ कि मैं कोई फरिश्ता हूँ, ना मैं तुम्हें ये कहता हूँ कि जिनको तुम्हारी निगाहें हकीक़त समझती हैं हर किसी उन्हें अल्लाह कोई भलाई नहीं देगा। अल्लाह खूब जानता है जो उनके दिलों में है। अगर मैं तुम्हारी बात मानूँ तो मैं भी जालिम होऊंगा। ये वो मकालमा था जो नूह अलैहिस्सलाम का अपनी कौम के साथ चलता रहा। उन्होंने आगे से क्या जवाब दिया? उन्होंने कहा कि ऐ नूह, तुम तो बड़े झगड़ालू हो, तुम तो हमारे साथ बड़े झगड़े कर रहे हो, बहस कर रहे हो, मुबाहसे कर रहे हो। जाओ, जिस अजाब का तुम हमें वादा देते हो वह ले आओ अगर तुम सच्चे हो। यानी ये गुस्ताखियाँ, ये जुरतें और ये हट धर्मी और बदतमीजियाँ थी उन कौमों की अपने नबियों के साथ। अल्लाह उन्होंने कहा नूह अलैहिस्सलाम ने कि वो अजाब तुम्हारे ऊपर मैं नहीं लाऊंगा, वो अल्लाह लाएगा जब चाहेगा, और तुम अल्लाह को इस बात से कभी आजिज नहीं कर सकते। तुम्हें मेरी नसीहत फायदा नहीं दे सकती अगर मैं तुम्हारा भला भी चाहूँ, इसलिए कि अगर अल्लाह तुम्हारे गुमराही चाहेगा तुम्हारे बुरे करतूतों की वजह से, तो फिर मेरी नसीहत चाहने से तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। अब जो करेगा तुम्हारा अल्लाह ही करेगा, और तुम आखिरकार उसी की तरफ फिर कर लौट कर जाओगे, तो जो अजाब तुम्हारे लिए उसने तैयार किए तुम उनसे कभी बच नहीं सकोगे। अल्लाह ने पूछा कि क्या ये लोग कहते हैं कि ये कुरान इसने खुद बना लिया? तो आप फरमाइए कि अगर मैंने ये बना भी लिया हो तो ये मेरा जुर्म है ना, तुम्हें तो कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए, और मैं तुम्हारे जुर्म से बेजार हूँ जो तुम जुर्म कर रहे हो। ये अगर मेरा जुर्म तुम समझते हो तो ये मेरा और मेरे रब का मामला है। तुम देखो कि तुम जुर्म क्या कर रहे हो, तुम जो अपने ऊपर जुर्म कर रहे हो तुम इसकी फिक्र करो। एक तो इसकी तफसीर नूह अलैहिस्सलाम की तरफ जाती है, दूसरी एक तफसीर इसकी नबी अलैहिस्सलाम की तरफ है कि ये आखिरी आयत में ये जो कुरान बार बार ये मुशरिक कहते थे कि आप अलैहिस्सलाम ने बनाया, तो आप ही ने फरमाइए कि तुम अपने करतूत और अपने मामला देखो कि तुम अल्लाह के रसूल पे बोहतान बांध रहे हो। बिलफर्ज अगर मैंने ऐसे किया हो, हालांकि मैंने तो ये नहीं किया, ये तो रब का कलाम है, अगर किया भी हो तो ये मेरे और रब का मामला है, तुम अपने मामला की फिक्र करो। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें इन तमाम बातों को सुनने और पढ़ने के बाद अमल की, समझने की और याद रखने की तौफीक अता फरमाए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।